Hi Usha, I hope you can hear me loud and clear. Thank you. Hi Preeti. Hi Usha, hope you can hear me loud and clear. I can hear you loud and clear. Great. Okay. So we look all set. Sure, yeah, done. Okay, great. Can you see how many people have actually registered? Sure, yeah, I can check that. Give me a moment. Yeah, sure. Right now, I don't see anyone here. It's just showing me your name. That's it? There are 6 registrations actually in total. Okay. But I don't see their name. Let me just check. Yeah, now I got to see their name. Yeah, there are 6 total, including you. You want me to name them? No, it's okay. Let's wait for them to join because I think today is turning out to be a bad day. Nothing is happening right, but okay. I guess. Okay. Yeah.
Thank you. यहाँ है तो मैं अंदर जाऊँ पानी की बोतल डाल देता हूँ उसपे जिसे खाऊंगा उसको निकाल के बाहर रखते हैं ठीक है ना तो हाँ है अभी का वो ललित का आदमी करके गया इलेक्ट्रिशियन का काम करके हेलो या हाय हाउ आर यू वेरी वेलकम टू Hi Sachin, welcome to the session. Hello Aditya. I hope you guys can hear me. If you guys can hear me, then please type it in the chat window. Can you see chat option? Aditya, Sachin, can you see chat option? Please go into more and then there you get to see chat. Click on chat. You can't hear properly, okay. What about Aditya? Can you hear properly? Is it better now, Sachin? Or still facing the same problem? Aditya, are you facing the same issue? Hi everyone. Yes. Okay. Yes means is it clear or still having the same problem? Again, same problem. Okay. And what about you, Aditya? Are you facing the same issue, not being able to hear me properly? Okay. Hello, Nikita. Okay, just give me a moment, guys. I'll correct this issue. Is it better now? Sachin, Aditya, is it better or still the same issue exists? Yes. Yes, means it is better. No voice breaking. Little bit.
better now. Okay. How about now? Sachin, Aditya, I hope now you can hear me loud and clear. Okay. So yeah, I can see Nikita here. Hi Nikita, welcome to the session. I hope you can hear me loud and clear. Okay, Sachin says yes, clear. Great, great. Thank you for your feedback. Aditya, yes, now able to hear clear. Okay, great, Aditya. Nikita, did you find the option to chat? Again, breaking. How come? I don't. So when I speak for long, it's not clear. Okay, then you, the same, the issue exists. Yeah, guys, how about now? Is it clear now? No, it's not clear. Okay. Just give me a moment. Guys, can you hear me now? Aditya, Sachin, Nikita, Shruti, can you guys hear me? Not clear. Not able to understand why. Hi, Shruti.
this issue. Okay, hi, where only? I'm just trying to fix this voice issue. Okay.
Hi guys, can you hear me now? Yes, Sachin says yes. Clear. Okay, great. Shruti says yes. Okay, sorry guys, sorry for this inconvenience. So I would like to welcome you all. So we have Aditya, Nikita, Sachin, Shruti and Siddharth today for the session. Welcome to the session, guys. So today we are going to cover lead generation, how we are going to generate leads by using online medium, right? Agreed? Aditya, Nikita, Sachin, please reply, guys, so that let's start. Okay, great. So, yeah, it would be great if you guys can brief me about yourself, a bit about yourself, Aditya, Nikita, Sachin, Shruti, Siddharth, what you guys are into and what you are expecting from this session today. Just type it, a brief intro about yourself and your expectations from today's session. Will not take much time, guys. Please type in. Is it? Nikita says voice is cracking. Is it with the all participants? Okay, Sachin says I'm a retail jeweler and small exporter. Okay. And Siddharth is also from jewelry side and he's from Satyam Jewelers. And Shruti says, I'm a jewelry designer, freelance and sell to a small clientele, wish to expand. Okay, great. So you want to expand your business online, Shruti, is that so? And based in New Delhi, specializing in only diamond jewelry. Okay. Okay, Shruti says she's Indore based. I'm a complete newbie in the digital marketing. Okay, not a problem, Aditya. Just let me know what you are into right now. Okay, all mostly people are from jewelry background. Okay. And what are your expectations from this session today? Are you all taking this digital marketing session for the first time, guys? Sachin, okay, Sachin says yes. Okay, Siddharth says yes. Okay, yes, for the first time. Okay. Okay, guys, so this is your first session on digital marketing. Great, great, not a problem. So I'll just brief you. I'll just start sharing my screen, guys. Please let me know whether you can see my screen. Yeah. Okay. So Shruti says that she wants to expand business, but not exactly online, but reach people beyond Indore. Exactly. So online is the best medium in that case, Shruti. And I took a session from, okay, New York based designer who runs FT Academy. Okay, great, great. So yeah, guys, so I would like to brief you about myself. This is Preeti Bhatla. So I'm going to take a training today and I'm a digital marketer. So that is why I'm here today. And I am a Google certified professional. Like I'm certified on AdWords, analytics, e-commerce. So as you guys can see, all these are my certifications are listed here. And in my past career, I worked with companies. And one of the company where I was associated. Okay, okay. Sachin wants me to use Hindi. Not a problem, guys. Are you all comfortable with Hindi? Yeah.
So let me, Sachin, let me just ask other people if they are comfortable, then surely I'll use Hindi. Nikit, okay, Nikita says yes. Shruti and Siddharth. Aditya, are you guys comfortable with Hindi language? Yes, okay, great, great. Okay, तो मैं आपको अपने बारे में बता रही थी. मेरा नाम प्रीति है. Yes, time. So yeah, मेरा नाम प्रीति है और मैं Google Certified Professional हूँ. अपने past career में मैंने companies के साथ काम किया है, जहाँ पे मैं उनको digital marketing में help करती थी. And मेरे काफी सारे clients थे, जिनके लिए Google AdWords run करती थी, SEO करती थी, social media marketing and try, और मैं try करती थी उनकी website जो है टॉप पर रैंक करे. सो गाइस जस्ट पार्डन मी, मैं थोड़ा सा मिक्स रखूंगी इंग्लिश एंड हिंदी. ओके, एंड आई हैव डन माय एमबीए फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया, यूनिवर्सिटी ऑफ मेलबर्न, एंड देयर आई डिड मास्टर्स इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन. एंड और मैं काफी जगह ट्रेनिंग दे चुकी हूँ ऑन डिजिटल मार्केटिंग ओनली, दैट इज IMT गाजियाबाद, यूनिवर्सिटी ऑफ मेलबर्न, जिम्स MIT. So, ये थोड़ा मेरा ब्रीफ में इंट्रोडक्शन था गाइस. आई एम नॉट गोना वेस्ट मोर टाइम हियर, लेट्स जस्ट स्टार्ट. ओके, तो आज जो हमारा टॉपिक है वो है लीड जनरेशन, राइट? सबको अपने बिजनेस के लिए लीड्स जनरेट करनी है, बट कैसे करनी है वो एक क्वेश्चन है, राइट? लीड्स क्या होती हैं गाइस? सबसे पहले हम ये क्लियर करेंगे कि लीड्स होती क्या है. लीड्स क्या होती है गाइस? एनी आइडिया, लीड्स क्या होती हैं? हम किसको लीड्स कहते हैं? यहाँ पर आज हमारा टॉपिक है लीड जनरेशन. फर्स्ट वी नीड टू अंडरस्टैंड व्हाट इज लीड. Guys, you have to be very interactive. ये जो session होगा बहुत interactive होगा. मैं आप सबसे questions पूछूंगी और please try to answer immediately. Okay, Shruti says lead वो होती है जो हमारे तक पहुंचती है, which reaches us to ultimate sales. Like your जो lead आपके पास आती है, but it is not exactly a sale. See guys, lead हमारे लिए क्या होती है, मैं आपको explain करती हूँ बहुत simple language में. लीड एक हमारे लिए कॉन्टैक्ट है, राइट? जब भी हम किसी ट्रेड फेयर, किसी भी एग्जीबिशन में, आज आप सब लोग ज्वेलरी बिजनेस से हैं मोस्टली. यस, एग्जैक्टली आदित्य, समवेयर अराउंड जिन लोगों ने आपका ब्रांड देखा है एंड पीपल आस्किंग फॉर योर प्रोडक्ट. यस, यू कैन से दैट. तो जैसे आप लोग सब एक ज्वेलरी बिजनेस से हैं, आप लोग कई बार एग्जीबिशन या ट्रेड फेयर्स वगैरह में पार्टिसिपेट भी करते होंगे. जब आप एक एग्जीबिशन में पार्टिसिपेट करते हो, पीपल कम्स टू योर स्टॉल, आपके स्टॉल पर आते हैं, देखते हैं आप क्या बेच रहे हैं, आपकी ज्वेलरी लाइक करते हैं, राइट? और वो शेयर करते हैं अपना विजिटिंग कार्ड, या आप उनका अपना विजिटिंग कार्ड शेयर करते हो, ठीक है? बट उस टाइम वो आपसे प्रोडक्ट खरीदते नहीं है. ओके, तो जब आप वापस आके अपने ऑफिस आके उनको कॉल बैक करते हो, तब वो आपको इंटरेस्ट दिखाते हैं. जब उन्होंने अपना विजिटिंग कार्ड शेयर किया आपके साथ, तो वो आपके लिए एक लीड है. लीड इज एक्चुअली अ सस्पेक्ट फॉर यू, राइट? वो आपके लिए एक सस्पेक्ट है. अभी आपको नहीं पता कि वो पर्सन आपका प्रोडक्ट लेगा या नहीं लेगा. ओके, इफ ही इज इंटरेस्टेड देन इट विल बिकम योर अपॉर्चुनिटी. तो ये एक हमारा साइकिल रहता है, सेल्स साइकिल गाइज. लीड टू अपॉर्चुनिटी, जब वो पर्सन अपना इंटरेस्ट दिखा देता है, जब आपको लगता है कि हाँ अब ये प्रोडक्ट लेगा, और आप उसमें मॉनिटरी वैल्यू ढूंढते हैं, तो वो आपकी अपॉर्चुनिटी बन जाती है और फिर वो आपका कस्टमर. ओके, वेरी सिंपल. नाउ मूविंग फॉरवर्ड कि आपको लीड जनरेट करनी कैसे है ऑनलाइन. ओके, बिकॉज हम जो है डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स, डिजिटल मार्केटिंग के टॉपिक पर हैं आज, तो हम ऑनलाइन ही बात करेंगे. डिजिटल मार्केटिंग कुछ भी नहीं है, मार्केट योर प्रोडक्ट ऑनलाइन. ओके, ऑनलाइन इट इज ऑल्सो कॉल्ड इंटरनेट मार्केटिंग, ऑनलाइन मार्केटिंग. सो यू आर हेयर मेकिंग अवेयरनेस, जनरेटिंग अवेयरनेस ऑफ योर ब्रांड.
okay, amongst your target audience. Who is your target audience? You need to be very clear कि आपकी target audience कौन है जो आपका product लेगी. उनको आप aware करना चाहते हो कि yes, ये आपका एक brand है जो exist करता है online and you want them to buy your product and services, whatever you are offering to them. Right? Make sense, guys? Any doubt? तो lead generate करने के online बहुत सारे तरीके हैं. Okay? आप लोग गूगल पे जाते हैं, ओके, ठीक है, सिंपल. गूगल, एवरीवन नोज व्हाट इज गूगल. गूगल सबको पता है क्या है? गूगल एक सर्च इंजन है. यस, गूगल क्या है? सर्च इंजन है जहां पर लोग जाकर कोई भी इंफॉर्मेशन, कुछ भी सर्च करना होता है, गूगल को, गूगल पर ढूंढते हैं. राइट, ये इसको हम सर्च इंजन कहते हैं. ओके, तो हम जब गूगल पे सर्च करते हैं, लेट्स से मेरे को आईफोन 7 लेना है, बाय आईफोन 7, ओके, तो मुझे ये एक पेज मिलता है, ये रिजल्ट पेज है गूगल का. दिस इज कॉल्ड सर्च इंजन रिजल्ट पेज, SERP, गाइस, SERP, विच इज सर्च इंजन रिजल्ट पेज. ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं जिसको एड्स बिजनेस चाहिए गूगल से, वो अपने प्रोडक्ट्स का एड रन करते हैं यहाँ पे. तो यहाँ पे आप देख रहे हैं स्पॉन्सर्ड वर्ड लिखा है, स्पॉन्सर्ड, एंड यहाँ पे एड टेक्स्ट लिखा हुआ है, एड एंड स्पॉन्सर्ड. इसका मतलब है कि ये जो है, ये एड्स हैं गूगल के. ओके, यहाँ पर फ्लिपकार्ट, Amazon, ये जो है गूगल को पे कर रहा है अपना प्रोडक्ट प्रमोट करने के लिए. ओके, तो ये जो एड्स हैं, ये डिफरेंट टाइप ऑफ एड्स हैं, इसको हम कहते हैं शॉपिंग एड्स. ओके गाइस, सो हियर वी हैव गॉट शॉपिंग एड्स. ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू टेल यू, विद इन सर्च इंजन, सर्च इंजन SEM, सर्च इंजन मार्केटिंग में क्या होता है, ये एक सर्च इंजन पेज है. यहाँ पर जो भी लोग अपने प्रोडक्ट को प्रमोट कर रहे हैं, वो एक तरह से मार्केटिंग हो रही है. यहाँ पे जो भी लिस्ट आप देख रहे हैं, ये मार्केटिंग हो रही है. ये आप देख सकते हैं Amazon का है, Apple का है, Flipkart का है, Snapdeal का है. ओके, ये सब यहाँ पर कैसे कर रहे हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो है पेड है. सो देयर आर टू वेज ऑफ डूइंग मार्केटिंग ऑन गूगल. वन is paid marketing, second is unpaid marketing. Guys, आप यहाँ पर सब लोग इसलिए हैं क्योंकि आप अपना business को increase करना चाहते हैं, आप ज्यादा से ज्यादा leads चाहते हैं, right? तो अगर आपको online leads generate करनी है, तो आप paid marketing पे भी जा सकते हैं और unpaid marketing के लिए भी जा सकते हैं. Paid marketing में क्या होता है? पेड मार्केटिंग ये है जो मैं आप बात कर रही थी, स्पॉन्सर्ड वर्ड है और एड है. यहाँ पर फ्लिपकार्ट, Amazon, दीज पीपल आर पेइंग टू गूगल, राइट, दे आर पेइंग टू गूगल. इसमें ये गूगल को पैसे दे रहे हैं ताकि वो अपना एड रन कर सके. ओके, तो गाइज गूगल कैसे कमाता है, आप खुद सोचो. गूगल हमें इतना इंफॉर्मेशन देता है, इतने टॉपिक्स पे इंफॉर्मेशन देता है, तो उसको भी तो अर्निंग्स करनी है. वो अर्निंग्स कैसे करता है? इन एड्स के थ्रू अर्निंग्स करता है. ओके, सो दिस इज कॉल्ड पेड मार्केटिंग. पेड मार्केटिंग, दिस इज आल्सो कॉल्ड सर्च एड, दिस इज आल्सो कॉल्ड गूगल एडवर्ड्स. गाइज, दिस इज आल्सो कॉल्ड PPC, पे पर क्लिक. गाइज, हैव यू एवर हर्ड अबाउट PPC? No, okay, Sachin says no. So what is PPC, guys? When, yes, in Google AdWords. No, yeah, that is right. But what is PPC, pay-per-click? What is that? Okay, so I'll just tell you. Guys, in case you have any doubt, any query, then please stop me in between. Raise your, write your question here
in the chat window, I'll address the same right away. Okay. So here we have Flipkart. Okay. So isko PPC ad kyun kehte hain? Exactly. Aditya is right here. जब हम इस पे क्लिक करते हैं फ्लिपकार्ट जो है इस क्लिक के पैसे गूगल को देगा ओके ऑन एवरी क्लिक यस यस गूगल गेट्स मनी व्हेन वी क्लिक यस ऑन एवरी क्लिक गूगल विल गेट मनी दैट इज कॉल्ड पीपीसी पे पर क्लिक एड ओके इट इज कॉल्ड पे पर क्लिक एंड व्हाई इट इज कॉल्ड सर्च एड बिकॉज इट इज कमिंग ऑन सर्च इंजन इसको सर्च एड हम इसलिए कहते हैं क्योंकि ये सर्च इंजन पे आ रहा है ये सर्च पर आ रहा है इसलिए इसको हम सर्च एड भी कहते हैं इसको हम गूगल एडवर्ड्स कहते हैं क्योंकि गूगल का एक टूल है एज जैसे आप सब जानते होंगे गूगल के जो टूल्स हैं जैसे गूगल ट्रांसलेट गूगल मैप्स गूगल बिजनेस गूगल प्लेसेस राइट जीमेल यूट्यूब वैसे ही गूगल एडवर्ड्स एक टूल है जो हमें हेल्प करता है ये एड्स क्रिएट करने में ओके इसलिए हम इसे गूगल एडवर्ड्स भी कहते हैं ओके ये जो एड्स हैं इनको आप पीपीसी एड्स कह सकते हैं सर्च एड्स कह सकते हैं या गूगल एडवर्ड्स कह सकते हैं और पेड एड्स कह सकते हैं ओके नाउ ये जो एड्स हैं ये टू टाइप की एड्स हैं यहाँ पर जो शो हो रही हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे डिफरेंस है इस एड में एंड दिस एड में राइट दिस टाइप ऑफ एड इज कॉल्ड शॉपिंग एड शॉपिंग एड अब इसको हम शॉपिंग एड क्यों कहते हैं इसको हम शॉपिंग एड इसलिए कहते हैं क्योंकि इसके साथ इमेज है प्रोडक्ट का इमेज शो हो रहा है और प्राइस भी मेंशन है ओके इसलिए इसको हम शॉपिंग एड कहते हैं इसका दूसरा नाम एक और है दैट इज प्रोडक्ट लिस्टिंग एड PLA प्रोडक्ट लिस्टिंग एड ओके इसको हम PLA भी कहते हैं शॉपिंग एड्स भी कहते हैं शॉपिंग एड्स क्यों कहते हैं क्योंकि प्रोडक्ट दिख रहा है और प्राइस अटैच है ये जो एड्स है ना गाइस ये सिर्फ वो लोग क्रिएट कर सकते हैं जिनका ई कॉमर्स पोर्टल है ई कॉमर्स जिसकी भी ई कॉमर्स वेबसाइट है सिर्फ वो क्रिएट कर सकते हैं क्या आप लोगों को पता है ई कॉमर्स वेबसाइट्स क्या होती हैं? यस सचिन सेज यस ई कॉमर्स वेबसाइट्स आर दोज वेबसाइट्स जिन पे आप पेमेंट करके प्रोडक्ट परचेज कर सकते हैं उसको हम ई कॉमर्स वेबसाइट कहते हैं तो ये जो एड्स हैं सिर्फ ई कॉमर्स वेबसाइट्स ही क्रिएट कर सकती हैं राइट नाउ नेक्स्ट टाइप ऑफ एड इज टेक्स्ट एड Flipkart, exactly Aditya, you're right. These are the e-commerce websites. So only e-commerce websites can create shopping ads and product listing ads. The other is the text ad, guys. यहाँ पर जो दूसरी ad है वो है text ad. Okay, sure, Siddharth. Okay, after PPC. Okay. Yes, मैंने पीपीसी के बाद ये बताया ये जो एड है ये आपको दो तरीके की एड्स दिख रही हैं एक तो स्पॉन्सर्ड यहाँ पे जो लिखा है और एक है एड इस एड में और इस एड में डिफरेंस है क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रोडक्ट भी मेंशन है और प्राइस भी मेंशन है वॉइस ब्रेकिंग ओके Is it clear now, guys? Yes, Siddharth says yes. Is it clear for everyone? Okay, okay, guys, great. Okay, actually, I'm sorry, there is some. If still the issue exists, then let me know. I'll fix it up. Okay, guys.
तो मैं बता रही थी ये एड्स जो है शॉपिंग एड्स हैं क्योंकि इसके साथ प्रोडक्ट और प्राइस है, और ये एड है टेक्स्ट एड क्योंकि यहाँ पर सिर्फ टेक्स्ट मेंशन है, कोई इमेज नहीं है प्रोडक्ट की. ओके तो इस दोनों में डिफरेंस है. क्लियर? तो आप गूगल के उस पे पेड मार्केटिंग में दो तरीके से एड क्रिएट कर सकते हैं, शॉपिंग एड्स एंड पेड एड एंड टेक्स्ट एड. शॉपिंग एड्स बट वो ही क्रिएट कर सकते हैं जिनका ई कॉमर्स पोर्टल है. ई कॉमर्स वेबसाइट्स वो होती हैं जहां पर आप जाकर परचेज कर सकते हैं, पेमेंट कर सकते हैं. जिस भी वेबसाइट पे पेमेंट गेटवे है उसको हम ई कॉमर्स वेबसाइट्स कहते हैं. तो शॉपिंग एड्स सिर्फ ई कॉमर्स वेबसाइट्स ही क्रिएट कर सकती हैं. और जैसे कि आप सब लोग ज्वेलरी बिजनेस से हैं, तो इफ यू गाइज वॉन्ट मी टू सर्च फॉर सम ज्वेलरी, so can you see this? ये जो है ये सब इन्होंने शॉपिंग एड क्रिएट किए हैं गाइज, और ये जो है ये टेक्स्ट एड है. क्लियर हो रहा है? सचिन, सिद्धार्थ, निकिता, या सिद्धार्थ से इज ओके. अगेन वॉइस प्रॉब्लम. Why is that so? Okay, just give me a moment. Okay. Yes, so now here you can see site ads. Here you can see the PLA ads, product listing ads, and the text ads here. Make sense, guys? Okay. Yes, yes, says yes. Okay. तो ये बात थी कि जहां पर एड्स दिख रहा है गाइज. अब जहां पर एड्स नहीं है, ये जो लिस्टिंग है यहाँ पर एड्स नहीं दिखा हुआ, इसको हम क्या कहेंगे? ये कैसे यहाँ पर आ रहे हैं? एनी आइडिया? ओके, आदित्य हैज अ क्वेश्चन. आदित्य का क्वेश्चन है, डिस्प्ले नेटवर्क एड्स आर ऑन द राइट एंड ऑन लेफ्ट, टॉप फोर आर पेड एड्स. नो आदित्य, दिस इज नॉट डिस्प्ले एड फर्स्टली, सॉरी, दिस इज नॉट द डिस्प्ले एड. डिस्प्ले एड्स वो होती हैं जो दूसरी वेबसाइट पे नजर आती हैं. लेट्स से हियर इफ आई ओपन NDTV, so guys can you see this ad here, Oppo camera phone ad. इसको हम डिस्प्ले एड कहते हैं और इसको हम बैनर एड भी कहते हैं. बट अगर ये दूसरी वेबसाइट पे आ रही है इसलिए हम इसको डिस्प्ले एड कहते हैं. ओके और जो सर्च इंजन पे है दैट इज कॉल्ड सर्च एड्स ओनली. इसको हम सर्च एड्स ही कहते हैं गाइस. ओके सो देयर इज अ डिफरेंस. और आदित्य का एक पॉइंट और था, यस यू कैन से शॉपिंग एड्स. जो ये है इसको हम शॉपिंग एड्स, प्रोडक्ट लिस्टिंग एड्स कहते हैं. दीज एड्स आर कॉल्ड शॉपिंग एड्स. दीज एड्स आर दी शॉपिंग एड्स.
okay, and then here you can see add ye text ads, okay. अब ये जो एड्स हैं टेक्स्ट एड्स, ये मैक्सिमम 4 ही नजर आती हैं गूगल के सर्च रिजल्ट पेज पे टॉप पर. ओके, टॉप पर 4 आएंगी, वेयर एज बॉटम में मैक्सिमम 3, बॉटम में मैक्सिमम 3 एड्स विल बी शोन. ओके गाइस, maximum 4 ads will be shown at the top. Text ads 4 hi nazar aayenge yahan par, aur niche 3 ads. Okay, okay guys, this was about paid marketing on Google. Aur ye search ads hain, there is a difference in dono type of ads mein difference hai. In ads ko hum search ads kehte hain kyunki wo search engine pe hai, aur jo एड्स दूसरी वेबसाइट पे नजर आते हैं इनको हम डिस्प्ले एड्स कहते हैं. ओके, नाउ ये तो एड्स की बात थी पेड मार्केटिंग, जो हमने यहाँ पे पढ़ा पेड मार्केटिंग, शॉपिंग एड्स एंड टेक्स्ट एड्स. नाउ गाइस प्लीज टेल मी कि यहाँ पे वॉइस इज नॉट गेटिंग. Okay, still the same issue. I thought it is fixed. Okay, I'm just trying to fix this issue. Just give me a moment. Is it clear now, guys? Nikita says yes. Okay guys, I'm just starting it. In case you again face problem, then let me know. So here you can see. Okay, so aapne yahan dekha, yahan ad likha hai. Okay, yahan par na ad likha hai na sponsored likha hai. To ye sab listings kaise aa rahi hain? किसी को कोई आइडिया कि यहाँ पर ये लिस्टिंग्स कैसे आ रही हैं जहां पर एड नहीं लिखा और सर्च रिजल्ट पेज पे टॉप पर आ रही हैं, इसको हम क्या कहते हैं, कैसे आती हैं गाइस? गाइस एनी आइडिया? No, Nikita says no, those are organic ads. Okay, no, okay. Guys, aapne search engine optimization suna hai, SEO. Search engine optimization. Okay, Sachin says yes. To ye jo ads hain, ye jo marketing hai, lists hain, isko hum SEO ke through aate hain, which is search engine optimization. That is called SEO. Okay. So guys, एक तो तरीका है कि आप directly ads run करें और number of traffic generate करें या leads generate करें. Yes, Aditya, you're right. It is divided into two. I'll come to that. तो एक तरीका ये भी है कि आपकी सबकी खुद की वेबसाइट्स होंगी, क्योंकि आप सब लोग बिजनेस में हैं, ज्वेलरी बिजनेस में हैं मोस्टली, आई बिलीव सबकी अपनी वेबसाइट्स होंगी. ओके, उस वेबसाइट को प्रमोट करने के लिए और अब इस पेज पे आने के लिए वेबसाइट का एसईओ होने पर ही आप यहाँ पर रैंक कर सकते हैं गूगल के.
voice. Sorry, can you hear me now, guys? Guys, can you hear me now? Okay, great. So yeah, main ye put, yes, okay. So yes, I was telling you, SEO pay activities, ye jo websites hain, ye SEO ke through rank ho rahi hain. I believe ki aap sab ki khud ki websites honge, kyunki aap khud jewelry business se hain. Kya aap sab ki websites hain? Guys, do you have your own websites? Aditya, Nikita, Sachin, Shruti. Okay, Sachin says no. Or Nikita says yes, but not e-commerce. Not a problem, Nikita. Aapki website hai. Okay. And Aditya says no. Okay, not a problem. Jinki bhi website hoti hai, uspe SEO karne par yahan par Google ke page par rank karti hai wo websites. Okay, SEO की कुछ activities होती हैं जो हम करते हैं और अपनी website को relevant बनाते हैं जिससे Google यहाँ पर rank करता है. उसको हम कहते हैं search engine optimization. इसको हम natural listing भी कहते हैं. इसको हम organic listing भी कहते हैं और इसको हम free marketing भी कहते हैं. क्योंकि गाइस इसको हम फ्री इसलिए कहते हैं क्योंकि ओके सिद्धार्थ नॉट अ प्रॉब्लम आई होप नाउ यू कैन हियर मी. इसको हम फ्री इसलिए कहते हैं क्योंकि हम यहां पे गूगल को कुछ पैसे नहीं दे रहे हैं. गाइस यहां पर एसईओ के केस में हम गूगल को कोई पैसे नहीं दे रहे हैं अपनी वेबसाइट रैंक कराने के लिए. हम अपनी वेबसाइट का एसईओ करते हैं उसको रेलेवेंट बनाते हैं तब जाके यहां पर वो वेबसाइट रैंक करती है. गाइस क्लियर हो रहा है डिफरेंस क्या है पेड एड्स में और नॉन पेड मार्केटिंग में? डिफरेंस क्लियर हुआ पेड एड्स कौन सी होती हैं और नॉन पेड कौन सी होती हैं? Yes, in SEO, Siddharth, we are not paying anything to Google. SEO, okay, yes. Now, yeah, I'm going to cover that. How we do SEO. Okay, so first of all, I just want to know that you are clear, guys. Are you guys clear? यहाँ पर देखो दो तरीके हैं business generate करने के. एक तो कि आप अपनी ads run करें Google के search engine पर. ठीक है ये these type of ads you can create. एक तो shopping ads आप create कर सकते हैं और text ads create कर सकते हैं और keyword basis पे आप run कर सकते हैं अपने ads. Secondly या तो आप अपने website का SEO करेंगे जिसकी वजह से आप business generate कर सकते हैं और यहाँ पर rank करेगी आपकी website Google के first page पे. Clear guys? Now I want to tell you what is keyword. Do you guys know keyword kya hota hai?
ये जैसे मैं गूगल पे हूँ, ओके, ये गूगल का एक पेज है, मेरी एक सर्च क्वेरी है, जैसे ये मेरा सर्च करना चाहती हूँ मैं डायमंड ज्वेलरी, ओके, ये मैंने सर्च करा, मेरे लिए तो ये क्वेरी है या मेरे लिए सर्च फ्रेज है या कुछ भी कह सकते हैं, बट जो इस पे काम करेंगे लोग, चाहे वो जो एड्स रन करेंगे या एसईओ करेंगे, उनके लिए ये एक कीवर्ड है, ओके, उसको इसको हम कीवर्ड कहते हैं। ये जो आप इंस्टेंट ये देख रहे हो ना, ये इंस्टेंट गूगल सजेस्ट कर रहा है आपको कि लोग कौन कौन से कीवर्ड पे सर्च करते हैं, इंडियन डायमंड ज्वेलरी सेट्स, डायमंड ज्वेलरी इंडिया, कैन यू सी, ये गूगल आपको इंस्टेंट रिजल्ट दे रहा है, कीवर्ड्स दे रहा है जिसपे लोग जो है सर्च करते हैं। तो आप अपनी एड्स इन कीवर्ड्स पे रन कर सकते हैं, या आप एसईओ जब करेंगे अपनी वेबसाइट का, इन कीवर्ड्स पे कर सकते हैं। क्लियर हुआ गाइस, कीवर्ड क्या होता है? ओके, ग्रेट। सो कीवर्ड इज बेसिकली अ सर्च क्वेरी। Yes, you can know. Yeah, Siddharth, you can know. Okay, I'll just tell you how you can know about these keywords. There is a tool from Google, guys. Google ka ek tool hai. Jaise Google ka AdWords hai, Gmail hai, YouTube hai. Waise hi Google ka keyword planner tool hai. Jisme aap login apne Gmail credential se hi kar sakte hain. Okay, let me just sign in here. सिद्धार्थ, आप मेरे को प्लीज बता दीजिए आप कौन से लाइन ऑफ बिजनेस का देखना चाहते हैं। आई विल जस्ट सर्च इट हियर फॉर यू। ओके, तो ओके, सो गाइस, जब आप लॉग इन करेंगे तो ये आपका लैंडिंग पेज होगा, कीवर्ड प्लानर। ये गूगल से फ्री टूल है जो आपको सजेस्ट करता है कीवर्ड्स जिन पर आप एड्स रन करो या फिर आप एसईओ करो। ओके, तो जब आप इस पे क्लिक करेंगे, फर्स्ट उस पे एंटर द प्रोडक्ट लाइन, सो आई से डायमंड ज्वेलरी, ओके। सिद्धार्थ, डू यू हैव अ वेबसाइट? गाइस, landing page is basically a website where people are going to land. Do you not a problem? You have a URL for that domain name? No website. I think Shruti said she has a website. Shruti, can you suggest your satyamjewels.com? Okay, let me just, okay, सचिन, क्रेडेंशियल्स आप जीमेल के ही यूज कर सकते हैं। अगर आपका जीमेल पे आईडी है, लॉगिन आईडी है, ईमेल है आपका, तो आप वो यूज कर सकते हैं। अगर आपका जीमेल का नहीं है तो आपको एक जीमेल का क्रिएट करके आप कीवर्ड प्लानर पे जा सकते हैं। ओके सिद्धार्थ, लेट मी जस्ट सी इफ वी कैन हियर। Beauty business. आपका लाइन यहाँ पर ऐसे मिल नहीं रहा। लेट मी बिजनेस, ओके, अपेरल्स में तो नहीं आएगा, रिटेल, ओके, रिटेलर्स, इज इट ओके? शॉपिंग, luxury goods, okay, you want me to select luxury goods, luxury, I can't see luxury here, the option is not there, apparels, let me see what's there in apparels, okay, in apparels we have jewelry, okay, so I'll just select jewelry, okay, so here you can see the kind of jewelry which you want to, precious and semi precious gems and gemstone jewelry. Shall I go for this one? Okay, great. Diamond jewelry. Guys, so here system has suggested us these keywords. Can you see?
And this here, it's also telling me the competitiveness. It's very high competitive keyword engagement ranks. Okay, and monthly searches is from 10,000 to 100,000 people are searching for this keyword. Okay, working on this keyword, wedding rings, diamond rings, diamond earrings, rose gold engagement rings, diamond necklace. Guys, keywords which are highly mentioned, it means that it is very high competitive keyword. Okay, and it becomes very difficult to rank on these keywords because it takes a lot of time and effort to rank for these keywords. Make sense, guys? I hope now you guys can see and can find the keywords for your relevant business. That doesn't mean that it is costly. It means this is just a suggested bid, what people are bidding for these keywords. Okay, ye aapka jo hai ye Google AdWords pe, ye Google AdWords pe jab hum ads create karte hai na, to keywords pe bidding hoti hai. Okay, bidding mein hum batate hai ki is keyword ke liye main itna paise dunga is click ke liye. Region like ये तो across the world है जो आप search कर सकते हैं जैसे but यहाँ पे मैंने targeting India किया है if you want to enter any other location or any other area you can set here lot of questions are coming one by one I'll address all okay Siddharth says how do they price so yeah pricing का जो है वो fix होता है bidding से जब आप ads create करते हैं तो आप बिड करते हैं इन कीवर्ड्स के लिए ओके गाइस hello guys can you hear me how do they just a second guys okay now you can great yeah so many questions I'm just going through these questions How do we know region for keywords? Sachin, as I told you here, you can select the location. Okay, and you can change the location. Okay. I want to know more about keyword match types for jewelry. Would we use exact or modified broad match types? Okay, we are going to come on that later when we do AdWords because there is a lot more to cover before that, Aditya. Yes, it's a paid marketing if you are looking at suggested keywords, but these are the keywords which you can use for SEO purpose also. Okay, so for AdWords, you can refer to suggested bid, but for SEO, aap ye keywords ko refer kar sakte hain. Okay, can we select a particular city or state? Yes, aap location mein city region select kar sakte hain. Also, these are for paid marketing or unpaid marketing. Siddharth, ये दोनों के लिए है. ये जो है SEO के लिए आप consider कर सकते हैं keywords और bid आप उसपे AdWords के लिए use कर सकते हैं ये part. But जो ये जो keywords हैं आपको दोनों में help करेंगे. जब आप AdWords पे create करते हैं ads, तो Google आपको खुद से suggest करता है keywords. ओके तो वहीं पे ही आप सेलेक्ट कर सकते हैं जिन कीवर्ड्स पे आपको एड रन करना है इंस्टेंटली यस ओके ऑलराइट गॉट इट ओके गाइस एनीवन लेफ्ट विद एनी क्वेश्चन ऐसा कोई क्वेश्चन जो मैंने एड्रेस ना किया हो किसी का आई हैव ट्राइड टू एड्रेस ऑल दीस क्वेश्चंस Clear guys?
Keyword planner tool is clear. Okay. Moving ahead. See, Siddharth, you can have many keywords, but jo suggested hote hain, 10 to 20 keywords are the best for one ad group. Okay. I would suggest go for 10 keywords only. Okay. गाइज ये एक तरीका था सर्च इंजन मार्केटिंग का एक था पेड मार्केटिंग उसमें था अनपेड मार्केटिंग फिर हमारा दूसरा होता है डिस्प्ले मार्केटिंग एनडीटीवी का हमने एग्जांपल लिया था एनडीटीवी पे ही यहाँ पर आपको ये जो एड दिख रहा है कैमरा फोन ओप्पो का हाउ दिस एड इज कमिंग दिस इज कॉल्ड डिस्प्ले एड दिस इज ऑल्सो कॉल्ड बैनर एड इसको हम डिस्प्ले एड इसलिए कि एडवर्टाइजमेंट आप किसी भी वेबसाइट पे देखते हो ओके नॉट ऑन गूगल ऑन एनी अदर वेबसाइट अपार्ट फ्रॉम गूगल उसको हम डिस्प्ले एड कहते हैं ओके ये एड्स भी हम गूगल एडवर्ड्स पे ही क्रिएट करते हैं गूगल एडवर्ड्स के थ्रू ही ये एड्स क्रिएट होते हैं ओके ये पेड एड्स हैं सेकेंडली ये जो एड्स हैं एक तो होता है पब्लिशर एक होता है एडवर्टाइजर सिद्धार्थ का क्वेश्चन है कैन वी सी रैंकिंग ऑफ सर्च इंजन मतलब आप सर्च इंजन पे रैंकिंग कौन सी रैंकिंग की बात कर रहे हो सिद्धार्थ मेरे को थोड़ा सा ये क्वेश्चन क्लियर नहीं है अगर आप प्रिसाइसली थोड़ा मेंशन करेंगे तो आई विल कम टू नो हाँ जी तो अच्छा आप जानना चाहते हैं कौन सा सर्च इंजन बेस्ट है बिंग याहू गूगल और ask.com ओके सी सिद्धार्थ 80% जो फैक्ट्स हैं और जो स्टैटिस्टिक्स कहते हैं मोर देन 80% पीपल 80% ऑडियंस वर्ल्ड वाइड मैं पूरे वर्ल्ड वाइड की बात कर रही हूँ 80% से भी ज्यादा लोग गूगल करते हैं गूगल यूज करते हैं ओके बिंग ऑन सेकेंड Google is on number one, Bing on second, then Yahoo.com, then Ask.com. Any ranking for sites? Which ranking are you talking about for these sites? You talking about Google, Bing, Yahoo? Google is on rank one. Okay. Any ranking for sites? For websites? ओके नो दैट रियली डिपेंड सी ये आप पर डिपेंड करता है पहली बात नो देखो आप वेबसाइट की रैंकिंग्स नहीं देख सकते पहली बात ये आप पर डिपेंड करता है कि आपका लाइन ऑफ बिजनेस क्या है ठीक है उसके बेसिस पे आपका डिपेंड करेगा कि किस वेबसाइट पे आप अपना शो करना चाहते हैं गूगल के पास जो भी ये वेबसाइट्स आती हैं जो रजिस्टर होती हैं वो 6 months old होती हैं और गूगल उनकी अथॉरिटेटिव लेता है कि कितनी अथॉरिटी है उस वेबसाइट पे कितने पीपल आर कमिंग ऑन दोज वेबसाइट्स ओके तो आपके लाइन ऑफ बिजनेस पे रियली डिपेंड करेगा जैसे आपका ज्वेलरी बिजनेस है तो आप मदर्स को या लेडीज को या गर्ल्स को वो करना चाहेंगे तो गर्ल्स रिलेटेड वेबसाइट्स कौन सी होंगी वुमेन रिलेटेड वेबसाइट्स कौन सी होंगी मे बी बेबी प्रोडक्ट्स वेबसाइट पे जैसे फर्स्ट क्राई है
या फिर मॉम एंड मी जो भी बेबी रिलेटेड वेबसाइट्स होंगी जहाँ पे मॉम्स एक्सेस करती होंगी उन वेबसाइट को, आप उन वेबसाइट्स को टारगेट कर सकते हैं अपनी एड्स रन करने के लिए. क्योंकि अगर आपका ज्वेलरी बिजनेस है ऑब्वियसली आप लेडीज को ही शो करना चाहेंगे. यस, सो दैट इज हाउ यू सेलेक्ट द वेबसाइट्स. Publisher, advertiser, and the third one is the agency. Publisher कौन होगा यहाँ पर? Andy, Sachin, Sachin का question है. Wait to voice. Voice is still breaking, guys. Is it? Okay, not really. Siddharth says not really. Okay. Okay, please. Not from. Okay, guys. तो इस केस में आप मेरे को बताओ कि पब्लिशर कौन है. ये एक वेबसाइट है, यहाँ पे डिस्प्ले एड रन हो रहा है. डिस्प्ले एड नेटवर्क में तीन एग्जैक्टली तीन पार्टीज इन्वॉल्व हैं, पब्लिशर, एडवर्टाइजर एंड एजेंसी. एग्जैक्टली जैसे सिद्धार्थ ने बताया कि पब्लिशर जो है एनडीटीवी है. ओके, एडवर्टाइजर कौन हुआ गाइस? ओपो. एजेंसी कौन है? गूगल. एनडीटीवी पब्लिशर है. एनडीटीवी को एड्स चाहिए अपने प्लेटफॉर्म पे, क्योंकि एनडीटीवी कैसे अर्न करता है? इतनी इंफॉर्मेशन हमें देता है, इतने न्यूज देता है, उसका मोड ऑफ अर्निंग क्या है? एडवर्टाइजमेंट, राइट? तो ये एडवर्टाइजमेंट कैसे रन होते हैं इस वेबसाइट पे गाइज? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कैसे वेबसाइट पे एड्स रन होते हैं. आपने कभी गूगल एडसेंस सुना है? गूगल एडसेंस. ओके, सचिन सेज यस. तो जो भी वेबसाइट्स होती हैं वो गूगल एडसेंस पे जाके रजिस्टर करती हैं ताकि उनके वेबसाइट पे एड्स रन हो. ओके, तो ये एक गूगल का ही प्लेटफॉर्म है. जैसे गूगल एडवर्ड्स है वैसे ही गूगल एडसेंस है. तो जिसको भी अपनी वेबसाइट पे एड्स रन करनी है या अपनी वेबसाइट के थ्रू अर्निंग्स करनी है, एड्स के थ्रू कमाना है, तो वो अपनी वेबसाइट को रजिस्टर करते हैं एडसेंस पे. ओके, और जिसको एड्स क्रिएट करनी है गूगल एडवर्ड्स पे जाके वो एड्स क्रिएट करते हैं. तो जो लोग गूगल एडवर्ड्स पे जाके एड्स क्रिएट करते हैं उनको ये वेबसाइट्स दिखती हैं जो एडसेंस पे ऑलरेडी रजिस्टर्ड है. जो वेब एड्स रजिस्टर्ड नहीं है वेबसाइट पे, सॉरी, जो वेबसाइट गूगल एडसेंस पे रजिस्टर्ड नहीं है वहां पर आप एड्स रन नहीं कर सकते. Okay, and Google is the mediator. That is the reason it says agency, because Google ka hi ye product tha, AdSense or AdWords. Agar aap registered hain Google AdSense pe, tabhi aap ad run kar sakte hain us website pe. Make sense, guys? Any doubt? Kisi ko kuch doubt hai isme? Siddharth says okay. Clear hai, guys? Okay. तो आप देख सकते हैं आप डिफरेंट एरियाज पे आप एड, एक तो है पेड मार्केटिंग जहां पर आप एड रन करके बिजनेस जनरेट कर सकते हैं यहाँ पे. ओके, यहाँ पे आप एसईओ करके अपनी वेबसाइट का अनपेड लिस्टिंग, दैट इज कॉल्ड ऑर्गेनिक लिस्टिंग. ओके, नो सिद्धार्थ, एडवर्ड्स पे आप एफबी के रिलेटेड एड्स नहीं क्रिएट कर सकते. एफबी का, फेसबुक का अपना ही एडवर्टाइजमेंट का प्लेटफॉर्म है. आप एफबी पे ही एड्स क्रिएट करते हो और इंस्टा का भी. फेसबुक एंड इंस्टा पेज का लिंक्ड है, गूगल एडवर्ड्स से नहीं है. बट क्लियर? ओके, और एक है कि आप डिस्प्ले मार्केटिंग में डिस्प्ले एड रन करें. ओके, और यहाँ पर आप एड रन करने के लिए गूगल एडवर्ड्स पे ही एड रन कर सकते हैं.
Okay, then there is social media marketing. आप सबको पता होगा सोशल मीडिया मार्केटिंग के बारे में. सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, वेबसाइट्स हैं लाइक फेसबुक, ट्विटर, लिंक्डइन, इंस्टाग्राम, पिंटरेस्ट. यस, तो फेसबुक पे भी आप मार्केटिंग कर सकते हैं और लीड जनरेट कर सकते हैं. ओके, सचिन सेइंग कि वो एफबी और इंस्टा पे ऑलरेडी मार्केटिंग कर रहे हैं बट ही डजंट नो द प्रॉपर वे. ओके, देखो फेसबुक पे मार्केटिंग करने के भी तरीके हैं. एक तो है कि आप बिजनेस पेज क्रिएट कर सकते हैं, राइट, जो फ्री ऑफ कॉस्ट आप जनरेट करते हैं. या ओके ग्रेट, सबके अपने बिजनेसेस के पेजेस होंगे फेसबुक पे और आप एडवर्टाइजमेंट्स रन कर सकते हैं फेसबुक पे. ओके, ये इस अपने पेज को बूस्ट कर सकते हैं पे करके. ओके, तो ये दो तरीके हैं आप कर सकते हैं. एक तो हाउ टू सेलेक्ट प्रॉपर कीवर्ड्स फॉर द सेम. सी, जब आप इस पे एड क्रिएट करते हैं फेसबुक पे तो आप या तो अपना पेज प्रमोट करने के लिए करेंगे या फिर आप एक ऑडियंस सेलेक्ट करते हैं यहाँ पे, क्योंकि गूगल पे तो लोग आके कीवर्ड्स टाइप करते हैं और सर्च करते हैं. फेसबुक पे ऐसा कोई सर्च इंजन नहीं है. फेसबुक पे आप एड्स कैसे शो करते हैं, आप डेमोग्राफिक सेलेक्ट कर सकते हैं कि एज ऑफ पीपल यू कैन सेलेक्ट, लोकेशन यू कैन सेलेक्ट. ओके, सो यू कैन बूस्ट योर पेज बेसिकली. सचिन, आपको पॉइंट क्लियर हुआ यहाँ पे कि आप कीवर्ड सेलेक्ट नहीं करके यहाँ पर आप बताएंगे कि आपको कौन सी लोकेशन में अपना एड रन करना है फेसबुक पे. हाँ, तो मैक्सिमम कवरेज के लिए आप अपना लोकेशन वाइड कर सकते हैं. आप अपना एज डिफाइन कर सकते हैं कि कौन से एज, फ्रॉम विच एज टू विच एज पीपल शुड सी, किस जेंडर को देखना चाहिए, स्पेसिफिक इंटरेस्ट क्या होने चाहिए. Yes, yes, yes. Because keywords limited इसलिए हैं because keywords, people are not searching here. You getting me? Interests like people who has, like आप देख सकते हैं groups, कौन से लोगों ने groups join करे हुए हैं. Let's say jewelry related interest है, लोग अपनी hobbies डालते हैं ना वैसे. Let me just open here. So guys, there are 2-3 type of ads you can create. One is the ad like, which comes within newsfeed. Yeah, within newsfeed ads aate hain guys. Aapne dekhe honge. Jo newsfeed ke andar ads aate hain, those are called newsfeed ads. And this vague wedding show, which you can see here, this advertisement. This advertisement is called right-hand side ads, RHS ads. Okay. So to create ads, you can just simply click on this drop value and click on create ads. Okay, so you can select the purpose or the objective of this ad, of your ad. Okay, here, so if you are creating the ad for brand awareness, select brand awareness, or you want maximum reach, click on reach. If you want to generate maximum traffic for your website, click on this engagement. So these are different type of ads that you can create, various types.
Then after selecting the objective, you come to the ad account. You select the audience, the type of audience you want. Okay, you want me to showcase right now? Or let me have the maximum traffic. Okay, country, I'll select currency here, Indian rupee. Yes, aap boost kar sakte ho, exactly. So you can select where you want your destination, like you want to make people reach on the website, the landing page of your website. Okay, you can specify website. Is there any offer? Then put it. If you're offering anything, just select this on. Otherwise, let it remain off. Okay, and you can select your audience here. So it will be based on the type of audience. So you can select the location where you want to showcase this advertisement. Okay, and you can select age, gender, these kind of things I was talking about. So Facebook ad mein jo hai, aap ye sab cheeze select karke apna ad run kar sakte hain jo isi audience ko show hoga, right? And detail targeting here, agar aapko interest basis pe karna hai, to ye ek interest ki baat kar rahi thi, jo business and industry mein hai, jisko entertainment mein interest hai, family and relationship, to in logo ko hi aapka ad jo hai nazar aayega. Yes, dekho, agar aap increase karte ho apna area, to aapka budget increase ho jayega, in the sense ki maximum clicks aayenge aapko, aur har click pe aapko paise dene honge. तो जब क्लिक्स बढ़ेंगे तो आपको बजट भी बढ़ाना पड़ेगा, या फिर आप उतने ही बजट पे रखो और जितने आपको क्लिक्स आते हैं उसके बाद आपका एड स्टॉप हो जाएगा. इज इट मेकिंग सेंस? तो गाइस, जैसे आपका जो बिजनेस है बी टू सी है, राइट? बी टू बी नहीं है, आई होप आपको समझ आए. बी टू सी होता है बिजनेस टू कंज्यूमर्स, डायरेक्ट कंज्यूमर्स और इंडिविजुअल्स, ओके? और बी टू बी होता है बिजनेस टू बिजनेस, राइट? तो उन दोनों में डिफरेंस है. तो आपके बी टू सी बिजनेस के लिए फेसबुक इज द बेस्ट प्लेटफॉर्म, क्योंकि अगर आप ज्वेलरी बिजनेस में हैं तो मैक्सिमम पर तो यहां से आपका बी टू बी बिजनेस होता, बिजनेस टू बिजनेस. तो आपके लिए लिंक्डइन सबसे बेस्ट होता. वॉइस, वॉइस इज अगेन अ प्रॉब्लम गाइस. ओ इज इट अ प्रॉब्लम गाइस फॉर एवरीवन? Now it's fine. Okay, Nikita says no. Okay, Sachin, are you okay now? Yes. Okay, great. So yes, as I was telling you, कि अगर आपका business जैसे B2C है, तो Facebook आपके लिए best platform है ads run करने के लिए. Facebook and Instagram जैसे सिद्धार्थ already कर रहे हैं. तो इस पे सिद्धार्थ, यू कैन लेट मी नो योर पेज नेम एज यू हैव आस्क्ड. सत्यम, ओके, लेट मी जस्ट. जस्ट सत्यम और सत्यम ज्वेलर्स, ज्वेल्स और समथिंग. Is this one? Swat Satyam Jewels. Okay.
This is the one. Yeah, I think I can see your name. It's a group, not the page. I think it's a page, public group, okay. This is the one. Okay. So you have got good reach. So no posts are coming up here. So you need to keep posting. See, it is always good to have organic likes. Okay, because if you have, I can't see any post here. Maybe I need to like this page and then only, you got one like, see. But no, I can't see the post. So make sure that you keep posting something, the content that people will share. Okay, okay. So you can post and then you can, to make the reach higher, you can boost that post. Namaskar Jewelers. Guys, we are going to waste the time. We don't have much time. So I'll just, this is the last page that I'm going to visit. This is the one. This is places. Public posts. This is. See, this is the place that you have entered, business place. This is the page. Okay, yeah, this is a page only, right? Again, I can't see any posts here. Posts, okay, here. Probably it will come. You can try for the love of jewelry. Okay. Yeah, okay. Yeah, now I can see. Okay, guys, you are having good pages, good this cover page, everything looks good. And just to promote these pages, try to boost and create some ads and then you can generate some business. Okay. Okay, you want me to check yours again? Okay. That is Satyam. Guys, we need to proceed further. Yeah, I can see now. Yeah, you're doing good. You can change this cover photo because here also you are having the logo and here also kind of picture which attracts more. The cover photo you can change. Okay, voice is the issue. Yeah, I'm just saying that cover image you can change here because here you are already showing your logo. Okay, voice breakage. Okay. So you guys can't hear me? I think when I low down my voice, then there is a problem, but okay, I'll make sure that I don't low down my voice. I'll be loud.
Okay, so yeah, I was saying, Siddharth, that you can change this cover photo. Okay, and put some attractive jewelry pictures, because here also you're showing your logo, and here also. Yeah, so you can change this cover photo basically. And rest seems good. It's very interactive. And just you can run ads on Google, on this Facebook page, and you'll generate some good leads. You are not getting any queries from our posts. Okay, so your posts are like, try to show some real pictures. See, your posts are like, you're just wishing them. You're not putting any pictures of the product basically. Try to click some pictures of your product. Yeah, ads is basically the option, but try to put some. Have you seen this Kanak? I don't remember now. This Kanak jewelry. Yeah, Kanak jewelers. That their page is very attractive. See how they add their pictures. Can you see their cover photo? They are just promoting their own shop. Okay, and can you see these real product images? They are just showing real products from their, yeah. See this. See, can you see the difference and understand? Yeah. So this is how you can also add the real product images. Yes. See, people are very interactive on this page, because, you know, even I get to see a lot of information from this. That is why I'm aware of these jewelers. So they put all the real images of the product which they have already. This gives more reliability, and they also sell online. They can ask people to connect with us online, and very interactive, and they put all the images of the product. Yes, so this is how you can also create your own page. Okay, this simply gives you the difference between your page and this Kanak Jewelers page. Great, great. So shall we move forward, guys? A lot of time spent on here. Okay, so similarly, you guys can promote your product, or like you can tweet, because I think Twitter will not help you in your business much. Okay, because many professional people are that ways people who tweets much. Pinterest, yes, I can tell you Pinterest. Pinterest will also be very useful in your case here. See, in Pinterest, you can pin your images and give your website details, okay? So for your business, Pinterest, so can you see all these apparels people are doing? For apparels, it is best Pinterest. Coffee use hota hai yahan par. Apparels ke liye to aap jewelry ke liye bhi kafi kar sakte hai. Maine jewelry ke pages like nahi kiye hue, otherwise you can do that. और यहाँ पर आप इमेज डालने के लिए, जैसे हम फेसबुक पे फोटो कहते हैं किसी भी इमेज को, यहाँ पर हम पिन कहते हैं. ये सारी पिन्स हैं पिंटरेस्ट में. ओके, इसको हम पिन्स कहते हैं. तो व्हेन आई क्लिक हियर, अरे कई बार इशू आता है यहाँ पे, ब्राउज बटन आता नहीं है. हाँ, पीपल लोग सेव कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं इमेजेस का. उस पर आप कंट्रोल नहीं कर सकते ना, डिजाइन्स वगैरह पे आप कंट्रोल नहीं कर सकते. ये देखो, आपको ये जैसे ये है इंडियन ज्वेलरी का, इस पे आप क्लिक करेंगे, ये देखिए.
आप इसके इसके ऊपर जब क्लिक करेंगे तो ये सीधा मुझे इसकी वेबसाइट पे ले जाएगा। जब मैं इस पे क्लिक करूंगी इमेज पे पिन पे तो वो मुझे उसकी वेबसाइट पे ले जाता है। अभी तो उसने पेज खोल दिया बट मोस्टली इनका लैंडिंग पेज जो होता है इनकी वेबसाइट होती है। ये देख रहे हैं आप नीचे और ये सब खुल गए ज्वेलरी के पेजेस। आई डोंट नो कि पेज ज्वेलरी का क्यों नहीं खुला इसमें वेबसाइट। अदरवाइज ये जब मैं इस पे क्लिक करूंगी तो इस पे इनकी वेबसाइट खुलेगी। यस कैन यू सी दिस क्राफ्ट विला की वेबसाइट खुल गई और यहीं से ही आप बाय कर सकते हैं। तो पिन इंटरेस्ट भी बहुत यूजफुल है आपके बिजनेस के लिए। नहीं पिन इंटरेस्ट और एफबी लिंक नहीं होता, सिर्फ पिन इंस्टाग्राम और एफबी लिंक होता है। यस इंस्टाग्राम और एफबी लिंक होता है या आप इंस्टाग्राम पे भी कर सकते हैं। ओके फॉर पिन इंटरेस्ट और इंस्टाग्राम। ओके ओके आई वॉज जस्ट अवेयर अबाउट द इंस्टाग्राम ओनली। ओके देर इज देर एनी एक्सटेंशन विच कम्स फॉर एफ बी आदित्य? ओके So Sachin says, I think Shruti has left the session. Yeah, you can just pin the images and when you pin it, then you just mention the details about that image and that like Facebook pe hum album create करते हैं। सिमिलरली हम इस पिन इंटरेस्ट पे बोर्ड क्रिएट करते हैं। एल्बम को हम बोर्ड कहते हैं और बोर्ड के अंदर हम पिन्स डाल सकते हैं लाइक इमेजेस डाल सकते हैं। ओके वहां पे डिटेल्स देने के बाद उससे आपका वेबसाइट का भी प्रमोशन होता है क्योंकि जो भी आएगा आपके पिन पे क्लिक करेगा वो आपके डायरेक्ट वेबसाइट पे आ जाएगा पेज पे लैंडिंग पेज पे। ओके अंडरस्टैंड इंस्टाग्राम एड्स। इंस्टाग्राम एड्स बेसिकली आप फेसबुक से ही क्रिएट कर सकते हैं। ओके ये लिंक्ड है जस्ट अ सेकंड आई थिंक मेरा ये पूरा खुल नहीं रहा। फेसबुक पे ही आपको ये ऑप्शन रहता है व्हेन यू क्रिएट एंड आई थिंक मैं आपको दिखाना भूल गई। ओके सिद्धार्थ व्हाट यू वांट मी टू रिपीट समथिंग फॉर ओके पिन इंटरेस्ट यू आर टॉकिंग अबाउट। पिन इंटरेस्ट में क्या होता है कि यहाँ पे जब भी आप इमेज अपलोड करते हैं इमेज अपलोड ये इसको हम पिन कहते हैं राइट। पिन के साथ आप बोर्ड बनाते हैं बोर्ड। एक सेकेंड अपलोड अ पिन। यहां से मैं कोई भी फोटो सेलेक्ट करके अपने कंप्यूटर से ओके फॉर इंस्टा। ओके यू वर टेलिंग आई थॉट
इंस्टा का हम यहाँ पर बना रहे थे एड. कैन यू सी दिस एड्स इन इंस्टाग्राम स्टोरीज प्लेसमेंट्स. यू कैन क्रिएट योर इंस्टाग्राम एड्स फ्रॉम विद इन फेसबुक. ओके so that is the thing. Okay guys, this is about social media. LinkedIn पे भी आप ads create कर सकते हो, but उसमें आपको help नहीं करेगा क्योंकि वो professional to professional. Okay, अगर आपका हो ही आपने sell करने होते, in that case LinkedIn आपको help करता. सेम वे जैसे हम उसमें करते हैं ऑडियंस आपकी वैसे ही सेलेक्ट होती है. जैसे उसमें करते हैं फेसबुक पे. या आई जस्ट okay, I'll just show you right now. Give me a moment, guys. Guys, can you see my screen? Okay, it's not moving. Right now I'm Instagram, within Instagram. Not moving, still not moving, guys. Then come, please select another tab. Okay. Okay, right now I'm on NDTV. Oh, still showing Insta. I think it's not moving. No, close all. Okay. Wow, what's happening, guys?
Can you see? I'm scrolling it down now. Okay, let me just close. Okay, let me just close this all. Yeah, guys, can you see now the scrolling screen? Is it working? Now, let's say I'm here. Keywords. Okay, now it's working. Okay, great. Okay, guys, coming back to Instagram here. Can you all see my screen? Now moving. I'm not been able to locate here. Power editor. The option is not showing here. Guys, there is actually a option comes here to create the ad, which I'm not been able to find right now. It comes within settings and it's not coming here. I need to activate something. Usually I put ads from here only from within Facebook. Okay. Let me just see. Ad manager, I'm not been able to. Ad manager, there is in Facebook, you can see ad manager. But in here, in Instagram, I can't locate ad manager. Yes, exactly. You can sync from FB. Otherwise, there should be an option, settings. No, it has to be synced from FB only. Yeah. Okay, so I believe you're clear about Facebook, Pinterest, and LinkedIn. You guys want me to cover LinkedIn? Okay, Sachin says no. Okay. So now let's just create an ad on Google AdWords, guys. We are left with very less time. So you want me to cover SEO or Google AdWords? Both SEO, okay. SEO, okay. Okay guys, so we will start with SEO now. I'll just brief you what is SEO. So as I told you, search engine optimization. So within SEO, SEO is divided into two parts, on page and off page. ठीक है, SEO दो उसमें बांटा गया है, on page and off page. On page के अंदर हम
जो भी एक्टिविटीज अपनी वेबसाइट के ऊपर करते हैं, एक्टिविटीज डन ओवर वेबसाइट, दैट इज ऑन पेज. जो भी हम एक्टिविटीज वेबसाइट पे करेंगे उसको हम ऑन पेज कहते हैं, और जो भी ऑफ वेबसाइट पे ना करके ऑफ द वेबसाइट करेंगे उसको हम ऑफ पेज कहते हैं. ओके, विद इन ऑन पेज एक्टिविटीज डन ओवर वेबसाइट. ओके, एंड हियर इसको हम रेलेवेंसी कहते हैं. इसका दूसरा नाम रेलेवेंसी है क्योंकि हम अपनी वेबसाइट को मोर रेलेवेंट बनाते हैं ताकि गूगल उसको रैंक करे. ओके, सर्च इंजन पे गूगल उसे रैंक करे, इसलिए हम उसे रेलेवेंसी कहते हैं, क्योंकि वी आर मेकिंग आवर वेबसाइट मोर रेलेवेंट. ओके, सो दैट इज कॉल्ड रेलेवेंसी. इसको हम पॉपुलैरिटी कहते हैं. ऑफ पेज को हम अपनी वेबसाइट को पॉपुलर करते हैं, इसलिए हम उसे पॉपुलैरिटी कहते हैं. जो भी एक्टिविटीज हम अपनी वेबसाइट को पॉपुलर करने में पॉपुलर बनाने में करते हैं उसको हम पॉपुलैरिटी कहते हैं. इसको हम लिंक बिल्डिंग भी कहेंगे, लिंक बिल्डिंग. क्योंकि पॉपुलैरिटी आपको कैसे मिलेगी, जब आपको लिंक्स मिलेंगे. यहाँ पे लेट्स से ये आपकी वेबसाइट ए है, वेबसाइट ए, एंड देयर इज वेबसाइट बी. ठीक है, वेबसाइट बी अपनी वेबसाइट के अंदर वेबसाइट ए के बारे में मेंशन करती है. वो लेट्स से लिखती है www.a.com. तो ए को क्या मिली, पॉपुलैरिटी मिली, क्योंकि वेबसाइट ए ने उसके बारे में वेबसाइट बी ने उसके बारे में लिखा. सिमिलरली वेबसाइट सी है, वेबसाइट सी भी वेबसाइट ए के बारे में लिखती है, लेट्स से www.a.com. ठीक है, तो उसे पॉपुलैरिटी मिली क्योंकि वेबसाइट सी भी उसके बारे में बात कर रही है. तो ये जो सारे, इसको हम लिंक बिल्डिंग कहते हैं. ये लिंक्स बन रहे हैं, जितने आपके लिंक्स बनते जाएंगे आपकी वेबसाइट उतनी पॉपुलर होती जाएगी. ओके, इसको हम लिंक बिल्डिंग कहते हैं. ओके, दीज आर कॉल्ड बैक लिंक्स. Please repeat 5 minutes prior. Okay. ठीक है, तो या in order to rank our website higher, that is on page and off page is link building, social media book. My question is, what is social book marketing? Book marking. आदित्य, मैं उस पर आऊंगी कि social book marking क्या होता है. Let me just cover कि SEO के अंदर क्या आता है, because आपको शायद पता है, but बाकी students may not be knowing the same. ऑन पेज जो है, या सिद्धार्थ, मैं ये बता रही थी, ऑन पेज एंड ऑफ पेज SEO दो टाइप से किया जाता है, ऑन पेज एंड ऑफ पेज. ऑन पेज जो भी हम एक्टिविटीज अपनी वेबसाइट के ऊपर करते हैं उसको रेलेवेंट बनाने के लिए, इसलिए उसको हम रेलेवेंसी कहते हैं. ऑफ पेज में हम अपनी वेबसाइट को पॉपुलर बनाना चाहते हैं, जिससे हम लिंक बिल्डिंग कर कहते हैं. मोर लिंक्स वी बिल्ड. ओके, वेबसाइट ए एंड वेबसाइट बी एक एग्जाम्पल है. लेट्स से वेबसाइट ए जो एक ए है और वेबसाइट बी है. वेबसाइट बी वेबसाइट ए के बारे में मेंशन कर रही है, लेट्स से www.a.com. तो वेबसाइट ए को एक लिंक मिल गया, उसकी वेबसाइट पॉपुलर हो गई. वेबसाइट सी भी वेबसाइट ए के बारे में लिख रही है, तो वेबसाइट ए को ये दो लिंक्स मिल गए. तो जितने आपको लिंक्स मिलते जाएंगे आपकी वेबसाइट उतनी पॉपुलर होती जाएगी. ओके, इसको हम, ये जो भी एक्टिविटीज हम करते हैं अपनी वेबसाइट को पॉपुलर करने में करते हैं, करने के लिए करते हैं, दैट इज लिंक बिल्डिंग. यस, ये एक तरीका है कि हमें लिंक्स कैसे मिलेंगे. अभी आप क्या चाहते हैं, मैं लिंक बिल्डिंग कवर करूं कि ये ऑन पेज कवर करूं? ऑन पेज. ठीक है, तो मैं वापस अभी ऑन पेज पे आ रही हूँ. ऑन पेज एक्टिविटीज करने के लिए कुछ टैग्स होते हैं जो हम मेंशन करते हैं अपनी वेबसाइट पे. गाइस, ये मैं गूगल के पेज पे गई, ये डायमंड ज्वेलरी का हमने सर्च करा था, राइट. ये जो लिस्टिंग आई है, जो ब्लू में आपको दिख रहा है ना, ये कंटेंट ब्लू में, ब्लू कलर में, ये एक टाइटल है. ठीक है, इसको हम टाइटल टैग कहते हैं.
गाइस टैग्स कुछ तरीके के होते हैं ऑन पेज में, तो हमें डिफरेंट टैग्स मेंशन करने पड़ते हैं अपनी वेबसाइट को रेलेवेंट बनाने के लिए. और हम पूरी वेबसाइट का एसईओ नहीं करते, हम हर पेज का एसईओ करते हैं, हर पर्टिकुलर पेज का एसईओ होता है. लेट्स से ये एनडीटीवी की वेबसाइट है ना, अगर तो जितने भी इसमें पेजेस है ना, वेब पेजेस विद इन दिस वेबसाइट, इन सबका एसईओ होगा. ओके, तो हर पेज का एसईओ के लिए ये जैसे टैग्स हमें मेंशन करने पड़ते हैं. सबसे पहला टैग होता है, सबसे इंपॉर्टेंट टैग होता है टाइटल टैग. टाइटल टैग क्या होता है गाइस, जो ये कंटेंट आपको ब्लू में दिख रहा है ना, इसको हम टाइटल टैग कहते हैं. जब मैं इस पे क्लिक करती हूँ, ठीक है, ये पेज खुलेगा. अब मैं इसके पेज पे आ गई, राइट. तो मुझे यहाँ पर तो टाइटल टैग नहीं दिख रहा, जो वहां पर लिखा हुआ था आपको वेबसाइट में कहीं नहीं दिखेगा. आपको कहाँ दिखेगा, जब आप होवर करोगे इस टैब पे. कैन यू सी नाउ, ये जो एक छोटा बॉक्स खुला है, बाय 2850 डायमंड ज्वेलरी ऑनलाइन इन इंडिया, ये टाइटल टैग यहाँ पर नजर आता है गाइस विद इन वेबसाइट. आपको और कहीं पे भी कंटेंट ये नहीं दिखेगा सेम, ठीक है. इसको हम टाइटल टैग कहते हैं. इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं गाइस. टाइटल टैग जो होगा आपका 50 to 70 इसकी वर्ड लिमिट होती है, ठीक है, 50 to 70 वर्ड लिमिट होगी. और ये हमेशा एंड जो करेगा ना ब्रांड नेम या वेबसाइट नेम से, वेबसाइट नेम. तो जब अगर मैं आपको ये वापस दिखाऊंगी, कैन यू सी कि इसके एंड में ब्लू स्टोन आ रहा है. इसका ब्रांड नेम क्या है, ब्लू स्टोन, ब्लू नाइल गाइज, यू कैन सी हियर ब्लू नाइल, ठीक है, कोठारी ज्वेलर्स, ये कोठारी ज्वेलरी का. तो जो एंड नेम होगा ना, जब ये टाइटल टैग एंड में, आपको हमेशा ब्रांड नेम या फिर उसका वेबसाइट का नाम देना है. लेट्स से डी बियर्स, यू कैन राइट डी बियर्स डॉट कॉम, कॉम, ये मैसी, ओके. तो दैट इज वन इज द 50 to 70 वर्ड लिमिट. सेकेंड इज द ब्रांड नेम और द वेबसाइट नेम यू हैव टू गिव एट द एंड ऑफ द टाइटल टैग. ओके, थर्डली गाइस, पाइप सिंबल. पाइप सिंबल आपके लैपटॉप में या आपके कंप्यूटर पे है, फॉरवर्ड स्लैश के ऊपर एक पाइप सा बना होता है लाइक दिस पाइप. ये पाइप सिंबल है हमारा, ठीक है. अब यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगी पाइप सिंबल. कैन यू सी दिस पाइप विच इज डिवाइडिंग दिस ब्लू नाइल. इसके बीच में भी है डी बियर्स, रिंग्स, नेक. यूज ऑफ दिस, दिस रियली हेल्प्स, ठीक है. गूगल उसको बहुत वैल्यू करता है जो टाइटल टैग में पाइप सिंबल यूज करते हैं, बिकॉज ये थोड़ा ऑर्गेनाइज बनाता है और स्ट्रक्चर बनाता है हमारे टाइटल टैग को. Use of pipe symbol. Guys, this is title tag. ये आपको ranking में बहुत help करेगा. अगर आपने title tag mention किया है अपने web page का, तो आपको ranking में help करेगा. Secondly, we have meta description. Meta description. This is the other tag. Guys, can you see this text in gray? In gray color, this is description. This is description. इसको हम description कहते हैं. यहाँ पर जो लिखा है ग्रे कलर में meta description है. इसके भी कुछ characteristics होते हैं. ये 130 to 156 word limit में होना चाहिए. Space भी count होता है, दोनों में space भी count होगा. 130 to 156 brand limit और word limit होनी चाहिए इसकी. And use of focus keyword. हर उसमें आप देखेंगे कीवर्ड यूज हुआ हुआ है. अगर आप टाइटल टैग में भी देखें तो डायमंड ज्वेलरी कीवर्ड है. डायमंड ज्वेलरी कीवर्ड देख रहे हो आप, हाईलाइट हो रहा है. डायमंड ज्वेलरी, राइट, डायमंड ज्वेलरी, ये हमारा एक फोकस कीवर्ड है. तो ये हम यूज करते हैं अपने डिस्क्रिप्शन में और हम अपने टाइटल टैग में भी यूज कर सकते हैं, यूज ऑफ फोकस कीवर्ड. Okay, you can use right here also use of focus keyword. Guys, समझ में आ रहा है, क्लियर हो रहा है, कुछ डाउट है?
Aditya, Nikita, Sachin, Siddharth. Is it getting clear, guys? Okay. At last, explain about tags. Siddharth, ye aap specialist bhi hire kar sakte hain, khud bhi kar sakte hain agar aapko knowledge hai. To agar aapki website depend karta hai aapki website kis pe bani hai. Agar aapki website WordPress pe bani hai, to WordPress pe plugin aata hai SEO Yoast karke. Plugin mein jaake aap bahut easily kar sakte hain. Okay. And here, यहाँ अगर आपकी website let's say किसी और HTML, PHP वगैरह में बन रही है, तो आपको HTML में जाके वो mention करने पड़ेंगे title tag. जो भी आपकी website बना रहा है, आप उसको बोल सकते हैं कि ये सब mention करना है within each and every page. तो यहाँ पर जब आप right click करेंगे, view page source करेंगे, तो इसका HTML खुलेगा. यहाँ पे आप जब find करेंगे title, so can you see this title mentioned here by Diamond Jewelry Designs India? Can you see the title is mentioned? Then this is the description by Diamond Jewelry Online from this. This is the complete meta description. Hashtags. Sachin, you have a query. Hashtags. Hashtags to basically यहाँ इसमें यूज नहीं होते हैं. SEO में हैशटैग्स तो आप उसमें मेंशन करते हैं सोशल मीडिया वेबसाइट्स पे. हैशटैग करके आप टैग कर देते हैं किसी को भी. आप उस हैशटैग की बात कर रहे हैं सचिन? यस. तो यहाँ पर हैशटैग्स नहीं होते वेबसाइट में SEO के केस में. ठीक है, क्लियर. थर्ड हमारा होता है कीवर्ड टैग. कीवर्ड जहां पे हम हर वेब पेज के कीवर्ड्स बताते हैं. 4 to 5 कीवर्ड्स यू कैन गिव और 5 to 6 कीवर्ड्स डिपेंडिंग अपॉन योर दिस थिंग, बट आई वुड सजेस्ट गो फॉर 5 to 6 मैक्सिमम कीवर्ड्स. हर वेब पेज के आप कीवर्ड्स पे मेंशन कर सकते हैं. जो मैंने अभी आपको व्यू पेज सोर्स किया था, लेट मी जस्ट रीओपन दैट. जैसे ये इसका इस वेबसाइट का ये एक वेब पेज है, राइट? इस वेब पेज का भी इन्होंने कीवर्ड्स दिए हुए हैं. जस्ट जैसे हर वेब पेज पे आपको कीवर्ड्स देने होंगे. सॉरी, हेयर ओनली. यहाँ पे कीवर्ड्स, ओके, हेयर ओनली. कैन यू सी कीवर्ड्स? दीज आर द कीवर्ड्स गिवन बाय दिस वेबसाइट. डायमंड ज्वेलरी और डायमंड ज्वेलरी कलेक्शन और डायमंड ज्वेलरी डिजाइंस, एक हीरे, हीरा आपके हीरे के लिए, एक हीरा, डी बियर्स, ये सब उन्होंने ये सब कीवर्ड्स मेंशन किए हुए हैं. तो आपको अपने वेबसाइट के हर वेब पेज के कीवर्ड्स, टाइटल, डिस्क्रिप्शन, ये सब बहुत जरूरी है देना. नहीं, आप व्यू पेज सोर्स किसी का भी वेबसाइट का मोस्टली कर सकते हो. आप इसमें कुछ एडिट नहीं कर सकते ना, इसमें कुछ भी एडिटिंग का अलाउ नहीं है आपको. बट ये सिद्धार्थ, जो आपका क्वेश्चन था कि आप खुद कर सकते हैं या किसी से करा सकते हैं, आप क्या कर सकते हैं, अगर आप जो भी आपकी वेबसाइट पे काम कर रहा है, आप उसको बोल सकते हैं कि जब वो वेब पेजेस बनाएगा, हर वेब पेज के अंदर उसका टाइटल टैग देगा और डिस्क्रिप्शन देगा और कीवर्ड्स देगा. वो इन्फॉर्मेशन आपको उसको लिख के देनी पड़ेगी या एक डॉक्यूमेंट करके देना पड़ेगा कि इसका ये टाइटल है, इसकी ये डिस्क्रिप्शन है, इसके ये कीवर्ड्स हैं. ओके, फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको उसको एग्जाम्पल दिखाना है, तो आप किसी भी वेबसाइट पे व्यू सोर्स पेज दिखा सकते हैं.
No, it's not good to change those keywords every day. Sir, जरूरी नहीं आप keywords रोज change करो. एक set of keywords हैं जो आप web page के लिए define कर दो. Maybe अगर आपको उस पे नहीं मिल रहा, कुछ भी links नहीं आ रहे हैं, clicks नहीं आ रहे हैं, तो आप जाके कहीं पे change कर सकते हैं keywords. But आपको static रखें तो better है, because बार बार जा जा के change करना is not that easy. और कीवर्ड्स आप कहाँ से चूज कर सकते हैं ये भी आपको बता दिया. वहां से सेलेक्ट करके सेट ऑफ कीवर्ड्स डिफाइन कर दें फॉर एवरी पेज, मैप कर दें उसे. क्लियर गाइस? मेक सेंस? ये कुछ इंपॉर्टेंट टैग्स हैं, कीवर्ड टैग्स. ओके, देर आर मेनी अदर टैग्स ऑल्सो, बट दैट्स रियली गोना टेक टाइम to explain, like robot tag, canonical tag, many tags are there, but these are the most important tags which will be used for every web page that you prepare. Okay, so if you want me to show you some one sheet, I'll just show you one sheet how it works, because I'll for one of our client we have made this keyword mapping. You know, keyword mapping is done. Just to see. Okay, yeah. So guys, this is how keyword mapping is done. ये आप देख रहे हैं कि content type homepage, जो भी आपकी website का homepage होगा, उसका URL, उस page का क्या आप title रखना चाहते हैं, वो आप title यहाँ पर दें, उसका length आप mention कर दें कि इतना ही है, 50 to 70 allowed है, so guys make sure कि उसके बीच में हो. डिस्क्रिप्शन गाइज, यहाँ पर आप करंट डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं, उसका मेटा डिस्क्रिप्शन, उसी वेब पेज का, होम पेज का यहाँ पर बात चल रही है. उसका डिस्क्रिप्शन देने के बाद किस कीवर्ड्स पे आप करना चाहते हैं वेब पेज को रैंक, तो यहाँ पर आप कीवर्ड्स मेंशन कर सकते हैं. तो जब भी आप अपनी वेबसाइट बनाएं तो उसमें आप इस तरीके से उसे मेंशन करें, तो आपके लिए भी बहुत इजी हो जाएगा उसे मैनेज करना और देखना कि आपने एक कंटेंट पेज दे टाइप दे दिया कि कौन से पेज के लिए. अगर किसी इंटरनल पेज के लिए, उसी वेबसाइट के लिए, तो आप उसका वेबसाइट का वेब पेज का URL यहाँ दो, उसका टाइटल मेंशन करो कि उसका क्या टाइटल आप देना चाहते हैं, उसका डिस्क्रिप्शन क्या आप देना चाहते हैं, और किस कीवर्ड्स पे आप रखना चाहते हैं उसे. मेक सेंस गाइस? दिस इज द बेस्ट वे टू मैच योर कीवर्ड्स. ओके, आदित्य. ओके, सचिन सेज ओके. श्रुति, श्रुति यू लेफ्ट फॉर सम टाइम आई बिलीव. सिद्धार्थ, इज इट क्लियर? मेकिंग सेंस? आदित्य, ओके. सो इस तरीके से आप अपनी वेबसाइट का इन वन सेंटेंस व्हाट आप किस चीज को समराइज करने के लिए कह रहे हैं, उस एक्सेल शीट को. ओके, या तो इस ये एक्सेल शीट एक्चुअली आपको हेल्प करेगी आपकी मैपिंग में, राइट? तो आप जिस भी वेब पेज को मैप करना चाहते हैं, किस टाइटल से, किस डिस्क्रिप्शन से, किस कीवर्ड पे, वो आप इस एक एक्सेल शीट प्रिपेयर करें और उसकी मैपिंग सारी उसमें कैप्चर करें, ठीक है? यहाँ पे जैसे करंट ये पेज है कि किस कौन सा पेज है आपकी वेबसाइट का. अगर होम पेज है तो मेंशन करें होम पेज है, उसका यूआरएल मेंशन करें, डोमेन नेम,
उसका डोमेन नेम मेंशन करें, उसका क्या उस वेब पेज पे क्या टाइटल आप रखना चाहते हैं. जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया इसका ब्लू स्टोन का पेज का, तो उसका जो टाइटल था वैसे ही आप इसका क्या अपनी वेबसाइट में क्या टाइटल रखना चाहते हैं, क्या डिस्क्रिप्शन रखना चाहते हैं, उसका डिस्क्रिप्शन मेंशन करो और ये अपने कीवर्ड्स मेंशन करो. तो ये आपको बेसिकली हेल्प करेगा एसईओ में. यस, आप एसईओ अगर खुद कर रहे हैं तो आप ये सब बना के अपने उस वेंडर को दे सकते हैं जो आपका वेबसाइट क्रिएट कर रहा है. उस वेंडर को आपने ये शीट बना दी कि इस वेब पेज पे ये उसको मेंशन करना है सब. और अगर आप एसईओ पर्सन हायर कर रहे हैं तो वो एक एक्सेल आपके लिए ऐसे बनाएगा. अगर नहीं बनाता तो यू कैन सजेस्ट हिम एंड ही और शी विल कम अप विद ऑल दीज थिंग्स, लाइक क्या डिस्क्रिप्शन है, क्या टाइटल है एंड क्या कीवर्ड्स है. मेक सेंस गाइस? नाउ okay, Shruti says, I was listening it while traveling. My connection was poor. My bad luck. Is there any replay for it? It is being recorded. Thank you so much, Shruti. Yes, it is being recorded and we are going to share this recording with you. How much time it takes for unpaid SEO? Yes. Siddharth, it takes minimum 3 months time to rank your website on a keyword. ठीक है, मिनिमम 3 months लगते हैं कीवर्ड्स को रैंक करने के लिए, आपकी वेबसाइट को रैंक करने के लिए कीवर्ड्स पे. मैक्सिमम तो 1 year तक भी जाता है, डिपेंड करता है कि कितना कॉम्पिटिटिव कीवर्ड है. यस यस, ऑन द फर्स्ट पेज. ठीक है, कितना कॉम्पिटिटिव कीवर्ड है. सी, ये तो आपकी सारी वन टाइम एक्टिविटीज हैं कि आपने एक बार ये कर दिया, बट आपको हर बारी रिफ्रेश करते रहना चाहिए इसको. कंटेंट भी, आपका कंटेंट जो होता है वेबसाइट का बहुत मेजर रोल प्ले करता है कि आपका वेबसाइट का कंटेंट कितना इफेक्टिव है. ठीक है, दिस इज अ बिट अबाउट ऑन पेज. नाउ आई जस्ट कवर अ बिट अबाउट ऑफ पेज. ठीक है, ऑफ पेज का मैंने जैसे बताया, ऑफ पेज इज ऑल अबाउट पॉपुलैरिटी एंड गेनिंग लिंक्स फ्रॉम अदर वेबसाइट. तो अगर मैं एग्जाम्पल भी लूँ, यहाँ पे नरेंद्र मोदी लेट्स से वो कैसे जीतता है इलेक्शंस में, बिकॉज नरेंद्र मोदी को बहुत लोगों से वोट्स मिलते हैं. ठीक है, हम जैसे लोग जाके वोट करते हैं तो नरेंद्र मोदी गेट्स पॉपुलर. सिमिलरली वेबसाइट ए कैसे पॉपुलर हो रही है, बिकॉज अदर वेबसाइट इज मेंशनिंग अबाउट दैट वेबसाइट. वेबसाइट बी इज मेंशनिंग, वेबसाइट सी इज मेंशनिंग, लेट्स से वेबसाइट डी इज ऑल्सो मेंशनिंग, तो उसको वोट्स मिलते हैं. और ये सब आपको कैसे मिलते हैं, इट्स नॉट इजी. यस, इट दैट इज वन वे, इट्स काइंड ऑफ ब्लॉगिंग फॉर द अदर. मतलब ये एक तरीका है करने का. फर्स्ट ऑफ ऑल, एक तो कुछ ऐसे एरियाज हैं जो आप कर सकते हैं, बट लिंक बिल्डिंग के लिए मैं आपको 5 ways बताती हूँ. नेटवर्किंग, एक तो नेटवर्किंग आपको बहुत हेल्प करती है योर रिलेशनशिप्स ऑनलाइन एंड ऑफलाइन, विद ऑनलाइन वर्ल्ड एंड ऑफलाइन वर्ल्ड. तो जैसे आपके कलीग्स हैं, उनकी भी वेबसाइट है या कुछ भी है, आप उनको कह सकते हैं कि यार मेरी वेबसाइट के बारे में मेंशन करो, या मेरी वेबसाइट का के लिंक मेंशन कर दो अपनी वेबसाइट के लिंक के अंदर. एक तो ये तरीका है. और एक है बार्टर करना. आप बार्टर कर सकते हैं किसी से कि इफ यू गिव मी अ लिंक आई विल गिव यू अ लिंक इन रिटर्न. ठीक है, आप बार्टर कर सकते हैं. थर्ड है फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन. आप परचेज कर सकते हैं. ठीक है, आप किसी से भी कह सकते हैं कि मुझे लिंक्स मुझे आपकी वेबसाइट के अंदर लिंक चाहिए, आप आई एम रेडी टू पे दिस मच अमाउंट टू यू. ठीक है, तो आपको एक लिंक मिल जाएगा उसके अगेंस्ट. देखिए, बहुत सारी वेबसाइट्स भी ऐसी हैं, फेक वेबसाइट्स हैं जो आपको कहती हैं प्लीज पे $3,000 और 3,000 rupees, इन रिटर्न वी आर गोइंग टू गिव यू 50 or 100 links. ठीक है, तो दोज आर ऑल फेक. इट्स अ ब्लैक हेड एक्टिविटीज विच गूगल डजंट सपोर्ट एट ऑल. आपको उससे कोई फायदा नहीं होगा, यू जस्ट एंड अप पेइंग मनी टू देम. बट आपको अगर फायदा हुआ भी, लेट से 1% कुछ फायदा होता भी है, तो वो बहुत शॉर्ट टाइम के लिए होगा, लॉन्ग टाइम के लिए नहीं होगा. तो बी अवेयर ऐसे लोगों से जो आपको कहते हैं कि हम आपको लिंक्स देंगे, राइट? उससे बेटर है कि आप डायरेक्टली जाके किसी भी
website ko bol do aur bol do ki I'm ready to pay this much. Please give me a link in your website. Is online shop for a brand better than a virtual shop like Carrot Lane or Bluestone? Is online shop for a brand? Virtual shop is like a retail shop, the actual shop of you're asking about? Because virtual, I understand, is again on. Okay. That really depends on the kind of business you are into, right? Agar aapka virtual office hai, let's say agar aapka ek office hai, ek shop hai jo exist karti hai kisi bhi area mein, to wo ek particular area ke ya location ke hi logo ko attract kar sakti hai, right? Aur jabki online agar aapka office online agar aapki shop hai to aapka jo network hai bahut wide ho jata hai, aapki reach bahut broad level pe ho jati hai. Agar aap ek shop se offline shop se reach karna chahte hain to wo bahut restricted hoga to that particular region only. Online to there is no, you know, line. How we channelize offline leads via online? Like you want to make your leads, like your existing customers to come through online, right? That is your question, Siddharth. Okay. तो जो भी आपके existing customers हैं ना, आप जब भी उन्हें अपना product sell करते हो, उसमें आप उनको अपने box के ऊपर या अपने packet के ऊपर अपने Facebook का link दो. Twitter, Instagram ka link do ya fir Pinterest ka link do and ask them to like those pages, right? Once they like your page, they'll get to see jo bhi aap updates dal rahe ho apne Facebook pe, apne link is pe, Instagram pe, Pinterest pe, jo bhi aapke updates aate hain, wahan se wo unko information milegi ki aapka kya chal raha hai. You know, I'll just take my example ki jis jeweler se main associated hu, main wo mere Snapchat pe connected hai, theek hai? To main Snapchat pe wo apne jewelries ke designs wagera dalte rehte hain aur he is really making good sale from Snapchat. Unka aata hai, this set is sold through Snapchat today, I'm really happy. People are viewing that, you know, from because main unka existing customer hu aur Snapchat pe unhone mujhe add kar liya, add karke jo bhi unki updates aate hain mujhe dikhte hain. So this is how people become your online, your existing customers, offline customers will come online. Yes, yes, you can connect with the people on WhatsApp also. My main focus is to attract clients through marketing it online, but selling it on store. Very difficult, Shruti, very difficult, that what you are asking for. Here you just want to make your brand awareness, create a brand awareness, but the reach is very high here in online business, right? You have a if you really want to restrict your reach, then you need to target your location to that level only. All right. And if people inquire about those, the things, you ask them to come to your store, very difficult, you know, because people will prefer that they want the delivery. If they're looking at something online, they want to buy online only. They won't prefer going to the store and then purchase. You're getting my point? Yeah. So that is the whole scenario. I understand the kind of investment goes into online business because you need to have the delivery thing and payment gateway, many things in place. Okay guys, coming back to off page here, networking, barter, financial transaction, you can purchase the link like from the website owner only, right? Or if your brand is big brand, if your brand is already a big brand, then definitely people will write about you, like Tanishq. Tanishq is a very big brand in jewelry business, so people will definitely write about Tanishq if there is any update. Okay, if your content is very strong,
अगर आपकी वेबसाइट का कंटेंट बहुत स्ट्रॉन्ग है देन ऑल्सो पीपल विल राइट अबाउट यू विद इन देयर वेबसाइट. ओके, ये एक तरीके, ये कुछ तरीके हैं लिंक्स परचेज करने के, राइट. एंड कुछ तरीके हैं जो हम, ये हमारे कंट्रोल में नहीं है. वी डोंट हैव एनी कंट्रोल ऑन दिस. वी हैव कंट्रोल ऑन पेज एंड सोशल बुकमार्किंग. कमिंग बैक टू योर क्वेश्चन आदित्य, देयर आर सम सबमिशंस दैट यू कैन डू. अपने वेबसाइट को प्रमोट करने के लिए कुछ सबमिशंस हैं, कुछ चैनल्स पे आप सबमिशंस कर सकते हैं. ओके, लेट मी जस्ट शो दिस, गिव मी अ मोमेंट. Yes, Sachin has a question. What about banner ads on YouTube videos? Yes, Sachin, same. The ads, these ads you can create through Google AdWords, YouTube video ads. So there are different type of ads which you can create on YouTube, like insight ads, which are skippable ads, like 5-second ads which you skip. Okay. Yeah, and the other one is the discovery ads. The ads which runs between videos. So in this much time, it's very difficult to cover all these areas. You know, digital marketing is a vast subject. You can't complete this in 2 hours. I'm just making sure that I cover maximum. Okay. If you want, we can schedule for the other sessions also, where we can cover all these YouTube video ads and Google AdWords. Right now, yeah, I'm just telling you about link building. So here, link building is basically, link building is getting votes. Can you see, this is a website and these are the other websites which are mentioning about this website, okay? So this website is getting so many votes and getting popular. So for off-page SEO, you need to have social networkings, articles, bookmarking, video, blogs. These all submissions you can do and gain a link for your website. So submissions, one is social bookmarking. Are you aware about bookmarking? कोई भी हम वेबसाइट इंटरनेट पे किसी भी पेज को बुकमार्क कर देते हैं, स्टार मार्क करके उसको बुकमार्क कर देते हैं. ठीक है, तो ये बुकमार्क हो जाता है तो हम कहीं पे भी जाते हैं. अगर किसी भी लेट्स से वर्ल्ड में कहीं पे भी हम ट्रैवल कर रहे हैं, अगर हम अपना लैपटॉप या सिस्टम कैरी कर रहे हैं, फिर तब तो हम ये यहाँ से देख सकते हैं बुकमार्क्स. जो भी हमारे बुकमार्क्स हैं वो हम यहाँ से सब देख सकते हैं, राइट. बट उसके लिए हमारा सिस्टम हमारे पास होना जरूरी है. बट अगर हम अपना सिस्टम नहीं कैरी कर रहे हैं, यस, और अगर हम अपना सिस्टम कैरी नहीं कर रहे तो उसके लिए सोशल बुकमार्किंग वेबसाइट्स होती हैं जो हमें हेल्प करती हैं इन लिंक्स को. लेट्स से अगर मैं अपना सिस्टम कैरी नहीं कर रही हूँ तो मैं ये सारे बुकमार्क्स अपने सोशल बुकमार्किंग वेबसाइट पे कर दूंगी सबमिट, तो मैं किसी भी सिस्टम से एक्सेस कर सकती हूँ. ओके, सो लेट्स से हियर, this is one website, delicious. Yes, ये एक website है. Social bookmarking sites बहुत सारी हैं, but this is one of the type. ठीक है, ये देखो, ये Bluestone जो है remarketing कर रहा है, इसलिए मुझे उसका ad यहाँ पे नजर आ रहा है. You understand what is remarketing? क्योंकि अभी मैं ब्लूस्टोन की वेबसाइट पे गई थी और मैंने परचेज नहीं किया. अब मैं किसी भी वेबसाइट पे जाऊंगी तो ब्लूस्टोन मुझे इसकी एड नजर आएगी. दिस इज डिस्प्ले एड एंड विद इन डिस्प्ले एड दे आर डूइंग री मार्केटिंग, गाइज. यू अंडरस्टैंडिंग दिस? ओके गाइज, तो यहाँ पर आप बुकमार्क ऐड कर सकते हैं. बुकमार्क ऐड करने के लिए ये एक पेज
खुलेगा, इससे आपकी वेबसाइट को लिंक मिल जाएगा. यस दे आर फॉलोइंग मी सिद्धांत. यस तो लेट्स से ये आप डायमंड ज्वेलरी का बिजनेस है, डायमंड ज्वेलरी मैं यहाँ पे टाइटल देती हूँ. ओके यूआरएल किसी की वेबसाइट का लेट्स से सत्यम ज्वेलर्स, satyamjewels.com. सत्यम ज्वेल्स को एक लिंक मिलेगा यहाँ पे, टैग मैं देती हूँ ज्वेलरी. यहाँ पे आप वो दे सकते हैं कीवर्ड्स डायमंड ज्वेलरी. Diamond ring, like this, okay? इसको मैं submit कर सकती हूँ, add link. See, Bluestone is again giving me this ad. This is remarketing, guys. Wrong remarketing. Where is this? So when I search here, diamond jewelry. तो जब मैंने वेबसाइट का नाम ऐड किया, यस यस आदित्य यू राइट, कैन यू सी द हेयर सत्यम हैज गॉट वन लिंक. सी सिद्धांत आर यू गेटिंग दिस पॉइंट, लाइक गाइज यू आर गेटिंग दिस पॉइंट. हेयर आई हैव सबमिटेड दिस लिंक ऑन डिलीशियस वेबसाइट, यू हैव गॉट वन लिंक. ओके similarly you guys can do this social, you guys can look for social bookmarking sites, google it bookmarking sites, you get to see number of bookmarking sites guys. Okay these are the bookmarking sites. Can you see I have shown you on delicious, there is stumble upon many, so you can bookmark your website and you will get a link. This is one way of getting link guys. Is it clear? Make sense? Sachin, Shruti, Siddharth, Nikita, Aditya. Yeah, okay, great. So on each website you can register and keep mentioning about your website name and URL and details, you will get link. Yes, getting clear. Okay, great Aditya, that was your question Aditya, which I have just addressed. So the other way is social media submissions, right? Social media submissions, सबको clear होगा. आप Facebook पे जाते हो, Facebook पे आप अपना कोई भी post डालते हो, अपनी website का URL देते हो, right? That is social media submission. तो आपको वहां से भी लिंक मिलता है. आप Instagram पे, Pinterest पे या फिर आप Facebook पे जब भी आप कोई भी पोस्ट डालते हो, वेबसाइट का लिंक दोगे, URL दोगे तो आपको लिंक मिलेगा. Other is map, Google map. You know what is Google business guys? Is your business is registered on Google business? Anyone whose business is registered on Google business? No, guys, this is the best way to get a link and register your business. Would be great if you register your business on Google Business, okay? So when you come on Google Business, click on this plus sign, plus button, okay? Add a location. Shruti has a question. Can I get a feedback on my page Shimmering Tales on FB, although it's under construction? Feedback on what? Okay, you want me to give a feedback? Okay, at the end I'll definitely do that. Okay, at the end of this session. So guys, here what you're gonna do is see here, just mention your business name, country, street address, city, pin code, details, and your website URL. Okay, once you register all these details, guys, from Google, you are going to get a code within 1 day or 2 day by post.
by courier, by post, it will come through to your address, to this registered address. Okay, and then your business will be registered on Google. Okay, to check, I'll just show you Google Maps. How it shows on Maps. So let's say this is our business. So can it's not showing here. Let's say DMP. This is business that we have, so it's showing here. Okay, the address is registered. You can see the website name. Okay, so anyone coming to your shop or business, if you just need to tell them, like, please type Satyam Jewelers. I'm just taking Satyam Jewelers as an example. Type Satyam Jewelers on Maps. You will get the direction. It's as easy as that, guys. Make sense? Yeah. So this is how you're going to get. Yes, you should do this, Siddharth. Yes, I think everyone should do this. Register your business. And it will show on Maps, Google Maps. And you just need to tell your customers, please type your business name on Maps and they will be directed to your place. So this is the other way of getting link Maps, through Maps. Again, then we have article submission. Guys, then we have a blog submission. Okay, and then we have image submission, and then we have video submissions. No, my battery is not going down. Oh, okay, my laptop battery. Yeah, just a sec. Thank you so much, Siddharth. Okay, guys. So clear about social submission. This is one that I have told you. Okay, social media submission is about Facebook posts, Facebook or Twitter or Insta. Okay, then Maps, like business, Google Maps, Google Business. Register your business on Google Business. Okay, and you will get a code which will come to your post, come through post or courier within 2 days time. Okay, guys, I'm talking about article submission now quickly. There are many websites, like kafi sari websites hain jahan par aap article submit kar sakte hain. Okay, article submission ke liye we have one isign.com, isign articles. ठीक है तो आप किसी से भी कह सकते हैं, कोई भी कंटेंट मैनेजर, आप कंटेंट राइटर हायर कर सकते हैं जो आपकी आपके लिए आर्टिकल्स लिखे. तो लेट्स से अगर मैं कोई भी ज्वेलरी रिलेटेड आर्टिकल सर्च करती हूँ यहाँ, तो मैं किसी भी उसमें जाऊंगी. काफी वेबसाइट्स हैं जहां से आप हायर कर सकते हैं एज अ फ्रीलांसर. जैसे upwork.com. ओके, आई विल सजेस्ट यू. तो ये जैसे एक आर्टिकल है, राइट? एट द एंड ऑफ दिस आर्टिकल, इस आर्टिकल के एंड में जरूर यहाँ पर वेबसाइट का नाम होगा. तो ये जो लिंक है, ये इसने सिर्फ अपना नाम दिया है, ठीक है, सोर्स दिया है, बट इसका वेबसाइट का नाम नहीं है. नेवर माइंड, विल गो बैक हियर एंड लुक फॉर अदर आर्टिकल. कैन यू सी दिस, द राइज ऑफ ज्वेलरी. तो बीच में इन आर्टिकल्स के बीच में यहाँ पर वेबसाइट का नाम आता है. सी सिद्धार्थ, कस्टमर विल नॉट सी दिस आर्टिकल. ठीक है, कस्टमर आपके आर्टिकल्स नहीं देखेंगे. ये सिर्फ आपको एक लिंक मिल जाएगा, इससे आपकी लिंक बिल्डिंग होगी, आपकी वेबसाइट पॉपुलर होगी. तो अभी हम जो भी ये लिंक सबमिशन कर रहे हैं, अपनी वेबसाइट को पॉपुलर करने के लिए कर रहे हैं, क्योंकि इन सब पे हमारा कंट्रोल है, राइट?
तो इससे यहाँ इससे आपको आपकी वेबसाइट पॉपुलर हो जाएगी. तो ऐसे बहुत सारे वेबसाइट्स हैं जहाँ पे आर्टिकल सबमिशंस होते हैं. आप गूगल कर सकते हैं आर्टिकल सबमिशंस वेबसाइट्स और वहां जाके आप आर्टिकल सबमिट करें. सी दिस ज्वेलरी पीसेस, तो अगर मैं इस पे क्लिक करूंगी तो ये मुझे ज्वेलरी के वेबसाइट पे ले जाएगा. अभी इनकी वेबसाइट इज नॉट डिवेलप, अंडर कंस्ट्रक्शन या कुछ है. ओके तो ये है इजाइन आर्टिकल्स डॉट कॉम. सिमिलरली ब्लॉग सबमिशन के भी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं. टम्बलर करके है डॉट कॉम, वहां पे ब्लॉग सबमिट कर सकते हैं आप लोग अपने वेबसाइट यूआरएल के साथ. इमेज सबमिशन जो मैंने आपको बताया, पिंटरेस्ट ऐसी वेबसाइट है जहां पे आप इमेज सबमिट करते हो और अपनी वेबसाइट का यूआरएल देते हो, राइट गाइस, जो मैंने पहले कवर किया था. तो उससे आपको वेबसाइट का लिंक मिल जाता है. वीडियो सबमिशन गाइज, यूट्यूब पे जो भी वीडियोज आप देखते हैं वहां पर वेबसाइट का लिंक आता है. आप भी अपनी वीडियोस अपलोड कर सकते हैं और वेबसाइट का लिंक दे सकते हैं. वीडियोस अपलोड करने के लिए लेट्स से ये जैसे है बच्चों की कुछ है, सॉरी आई हैव गॉट किड्स सो दिस इज कमिंग. सो यू कैन सी द वेबसाइट नेम आल्सो है लुलू किड्स राइम्स चूचू टीवी एंड ऑल, राइट. So when you upload a video, any video you are going to upload there, you get to see the tags that you want to attach. Okay, so you can give the website URL and from there you are going to get a link for your website. Make sense, guys? Is it clear? Any doubt? I can share this PPT also with you all. This has all the content that I have just covered. Bookmarking, right? Article optimization, maps, social networking, okay? Pinterest, Twitter, this is it. Yeah, I'll do that. So, okay. So, one more thing. Shruti wants me to look at her page, website, Facebook page. Guys, any doubt, any query from the session that we have covered today? Aditya, Nikita, Sachin, Shruti, Siddharth, guys, any doubt, any query you guys have? Shruti, is this the one? This is your page, Shimmering Tales. Okay. Okay, thank you so much, Siddharth. I tried to cover maximum, but you know, within this much time, it's very difficult. But just the main topics we have covered. Yeah, we will do that. I'll share the recording with you, definitely. Shruti page. Shruti, you are also into jewelry business or what? What's this coming? Yes, Usha, we can definitely have. Okay, Shruti. Not the reach is very low. Images and the content has to be more effective, like video seems good. I think we were having a session for 2 hours, but yeah, right now
There is many things which are left to cover but can't be covered in that much time, Siddharth. Hope you understand. Probably we can have the other session for more detail. Sure, Siddharth, definitely. We'll be looking forward. Thank you, Usha. Thank you, everyone, for your time. Instant thought, it doesn't seem like a jewelry page. Okay. And that you are into this business. And the images, the pictures are not that, you know, attractive. Lot more to be improved here. Thank you, Nikita. Thanks for your time. Hope the session has really given you guys an insight into digital marketing world. So Shruti, you can improve this. See, my taste must be different and your taste must be different, but looking at these doesn't give me that feel of, you know, the jewelry business basically. Okay. So guys, Aditya, Sachin, so we have left with three: Aditya, Sachin, Shruti. We are good for today, Sachin. Nothing is left for today. Probably for more detailed session, we can schedule another class. Yes, definitely, Shruti. It does give that vibe to read more about this page, what it is all about. Yeah. Bye, Sachin. Have a good day. Bye. Aditya, you have any query or something? Aditya, Sachin, Shruti, are we good to end this session today? Sure, Shruti, definitely. I'll keep looking at your page. I'll just like this page. Yes, I'll follow you now. Thank you, Sachin. Thank you, Aditya. Have a good day, guys. Usha, you want me to end this session or? Okay, thank you so much, guys. Thank you, Usha. Thank you, everyone. Bye.